Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. A very warm welcome to all of you to this seminar once again. And how many of you have been to my seminar before? Raise your hands. Fantastic. All right. Thank you very much for your trust and confidence on me that you came once again. And the topic we chose today, I mean, we were having many other ideas when we selected the topic for the seminar today. So then we came up with this idea that this is the first thing we all do, conversation. And every day we do a lot of conversation, whether you are at home, outside, traveling, or in the office. Every day we do a lot of conversation. So today's seminar is going to teach you some of the conversation skills. And you're going to learn how to be a good, you need to learn this word, the word I'm going to say. You are going to learn how to be a good conversationalist. Conversationalist. Can you say that? Conversationalist. Conversationalist is a person who is good at conversation, who is expert or who is wise at conversation. You might have noticed one thing in your family. There are certain people, elders of the family, they are very good conversationalists. That's why they are given the value. You know, in Punjabi they say, galbaat sari tusi karni hai. Why? Because they are very good at that, right? So this is what the target is, that at least by the end of the session, you should know how to be a good conversationalist. Right, conversationalist. So that is the target. And as you remember, usually we have a theme in the seminar. So the theme for today's seminar is how to be a good conversationalist. And I will give you some tips and some guidelines, and we will talk about the conversation ethics as well and all that stuff. And as usual, there will be some activities, there will be some exercises. Because you know, if it is only talking, you might be feeling bored and all that. So there will be some exercises as well. Enough with English, huh? Okay. So the art of conversation. Let's just take a start. What is a conversation? Guftagu, jisko hum kehte hain Urdu mein, guftagu bunyadi taur pe hoti kya hai? Yahan se baat ka aghaz karte hain. It's basically a talk between two or more than two people. कि एक बात जो दो लोगों के दरमियान या दो से ज्यादा लोगों के दरमियान हो रही है, that is what we call a conversation. And usually you are expressing thoughts, feelings, ideas through your conversation. Now for example, sometimes you are very excited and you talk excitedly. Sometimes you are very sad, you talk sadly. So through conversation, you exchange feelings, emotions, ideas, thoughts, knowledge, information, and all that stuff. So far, so good. Kuch mushkil to nahi lag raha. Aur mushkil lagna bhi nahi chahiye, okay? It's all simple and very, very simple. Okay, now, why are we learning how to have an effective conversation? I mean, agar aap conversation mein ya guftagu mein achhe hain, so you can do a nice conversation ya ek achhi guftagu kar sakte hain without wasting your time. The first thing is, I mean, you don't need to waste your time in the conversation. At times, you know, you're confused and you're asking, ki achha main baat ka aghaz kaise karunga, sabse pehle kya kahunga. And at times, wo jo jise Urdu mein kehte na, tamheed bandhna, wo tamheed itni lambi chaudi ho jati hai ke jo sunne wala hai, wo aakhirkar majboor ho ke aapse poochta hai ke bhai kehna kya chah rahe ho, maqsad kya aapka baat karne ka, right? So it should not be like that. So we need to avoid wasting time. Second, without getting bored, right? And one more thing, I mean, you have to be very, very active and alert. कि जब आप बातचीत कर रहे हैं, एक चीज याद रखिएगा, आप अपनी conversation या गुफ्तगू को दूसरों पे ठोंस नहीं सकते. ऐसा हरगिज नहीं है कि आपको पता है कि आप बातचीत कर रहे हैं, जो सामने बैठे हैं, उनको जमाइयां भी आ रही हैं, वो घड़ी की तरफ भी देख रहे हैं, मोबाइल भी देख रहे हैं, और इसके बावजूद आप कहते हैं, I don't care, मैंने तो अपनी कहानी पूरी सुना के जाना है यहाँ से. So it's not like that. You have to be sensitive as well. Ke, dekhen, jab bhi aap baat karte hai na, it's really, and that is why you become an idle talker. Ek aise bande ban jate hain, phir sab log usko avoid karna shuru kar dete hain, ki usko parwahi nahi hai. Ab main agar aap logon se baat kar raha hoon, aur aap logon ki feelings boriyat wali hain,
आप लोगों के एहसास जो है वो नेगेटिव है, आप जाना चाह रहे हैं, 9:30 का टाइम हो गया और मैं कहता हूँ यासीन दरवाजा बंद कर दो, कोई यहां से जाने ना पाए, आज मैं अपनी बात पूरी खत्म करके इनकी जान छोड़ूंगा तो शायद फिर आप अगले सेमिनार में नहीं आएंगे। सो ये आपने देखना है। इंग्लिश में एक और कोटेशन है तो वो होस्ट और गेस्ट के बारे में, लेकिन इससे उसका ताल्लुक है। द आर्ट ऑफ बींग अ गुड गेस्ट इज, कि एक अच्छा मेहमान बनने का जो फन है वो फन क्या है, टू नो हाउ व्हेन टू लीव, कि आपको ये पता होना चाहिए कि कब आपने मेजबान के घर से सलाम करके निकल जाना है। तो ये फन है एक अच्छा मेहमान बनने का। आप किसी के घर मेहमान जाते हैं, वो कहते हैं जनाब कोल्ड ड्रिंक लेंगे या चाय लेंगे, आप कहते हैं कोल्ड ड्रिंक अभी ले आओ, चाय खाने के बाद पियेंगे। यहीं से आप देखिए ना बता रहे हैं, और फिर आप ये भी बता रहे हैं कि जी रात को जो है ना बिस्तर कंफर्टेबल होना चाहिए, मैं आरामदेह बिस्तर पे, मुझे नींद आती है वरना नींद नहीं आती। सो यू आर इम्पोजिंग योर सेल्फ। सो आपने ये देखना है गुफ्तगू में कहीं पे आप इम्पोज तो नहीं हो रहे, और अगर ऐसा हो रहा है तो फिर अपनी वैल्यू को डी वैल्यू करने से बेहतर है खामोश हो जाए, वरना आपकी पर्सनैलिटी एक ऐसी बन जाएगी कि जहां से पता चलेगा वो आ रहा है निकलो यहां से खिसको, राइट कि अगर वो आ गया तो उसने अपनी बातें शुरू कर देनी और फिर जान छुड़ाना मुश्किल हो जानी। ऐसे लोग होते हैं ना हमारी सोसाइटी में कि जिनसे जान छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। तो आपने ये सारी चीजें जो है इनको ज़हन में रखना है, और बगैर किसी को नाराज किए गुफ्तगू हो, इट इज वन ऑफ द थिंग्स विदाउट ऑफेंडिंग एनी बॉडी। ओके, कॉन्वर्सेशन जो है, गुफ्तगू जो है, उसको बैलेंस की जरूरत है। तराजू होता है ना, तराजू में बैलेंस होता है, राइट अब अगर आप कोई चीज खरीदने जाएं तो तराजू में अगर बैलेंस होगा, तो खैर हमारे पास वो इलेक्ट्रॉनिक स्केल्स आ गए ना, पहले होते थे एक साइड पे बाट होता था वजन और दूसरी साइड पे वो चीज होती थी, उसका बैलेंस किया जाता था। तो कॉन्वर्सेशन में याद रखिएगा दो चीजें हैं और इन दो चीजों का आपस में बैलेंस इंतहाई जरूरी है। और ये दो चीजें क्या है आपको पता है, एक साइड पे लिसनिंग है, एक साइड पे स्पीकिंग है, राइट। अब देखिए अगर स्पीकिंग का पलड़ा जो है अगर वो भारी हो जाता है और लिसनिंग का पलड़ा हल्का हो जाता है तो क्या बैलेंस बरकरार रहेगा, नहीं रहेगा। और एक चीज और नोट कीजिएगा, सुनना जो है वो सबसे मुश्किल काम है। आप लोग अभी तजर्बा कर रहे हैं, बिल्कुल कर रहे हैं, सुनना जो है वो सबसे मुश्किल काम है, बोलना आसान है। मैं यहां पे खड़ा बोल रहा हूं ना, मेरी एनर्जी, मैं खुद एक्टिव हूं। क्यों एक्टिव हूं, क्योंकि मैं खड़ा होकर बोल रहा हूं। अगर मैं यहां पर बैठ जाऊंगा तो मुझे ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगी सुनने के लिए, राइट। सो कॉन्वर्सेशन रिक्वायर्स अ बैलेंस बिटवीन talking and listening, or in other words listening and speaking. Theek ho gaya? I'll give you an example of that as well. I've brought a ball, so we'll have some exercise, and I'll brought a whistle, so we'll have another exercise. Our mouth organ nahi hai, ye do cheeze hai, okay, and we'll do a lot of practice with these two things, like can you hear? Yeah, so we'll be having some activities with that. अच्छा जी, नाउ वी गोइंग टू सी। अभी थोड़ा सा मैं वही बताया कि जब सेमिनार शुरू होता है ना, क्योंकि आपको कुछ सिखाना भी होता है, तो सिखाने में क्या है कि वो लेक्चर चलेगा थोड़ा सा बर्दाश्त कीजिएगा, उसके बाद फिर जहां थोड़ी बोरियत बढ़ेगी तो वी विल कम टुवर्ड्स एन एक्टिविटी एंड देन वंस अगेन विल गो बैक टुवर्ड्स द लेक्चर, राइट। क्योंकि सेमिनार में आए और सेमिनार वाला एहसास ना हुआ तो फिर सेमिनार में आने का क्या फायदा। ओके, सो आई टेल यू सम बेसिक रूल्स टू एंजॉय अ बेटर कॉन्वर्सेशन, कि कुछ ऐसे रूल्स हैं जिनको अगर आप अपना लें। और एक चीज याद रखिएगा, जितनी भी बातें मैं इस पूरे सेमिनार में करूंगा वो सब बातें वही आपको मैंने एक सेमिनार में बताया था कि आइडियाज आते हैं, आप उन आइडियाज को प्रोसेस करते हैं, कुछ आइडियाज को आप चू करते हैं, कुछ आइडियाज चू करने के बाद आप फेंक देते हैं, कुछ आइडियाज चू करने के बाद आप स्वॉलो कर लेते हैं कि ये चीज मैंने सीखनी है, ये चीज का मुझे फायदा नहीं है। तो इस पूरे सेमिनार में अगर 1.25 घंटे की इस पूरी गुफ्तगू में, पूरी एक्टिविटीज में कोई एक चीज भी आपके दिल को लग गई और वो चीज आपने अपना ली, तो मेरा ख्याल है कि सेमिनार का मकसद पूरा हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब डोंट रन आफ्टर एवरीथिंग, अगर एक चीज भी आप एट दी एंड यहां से जाते हुए आपके दिमाग में आ गई ना, और वो क्या कहते हैं जैसे बीज होते हैं ना, वो बीज चला गया और फिर इट विल ग्रो एंड इट विल टर्न इनटू अ ट्री, सो इवन देन पर्पस जो है वो इस सेमिनार का पूरा हो जाएगा। नाउ द फर्स्ट थिंग, Whenever you are doing conversation, जब भी आप गुफ्तगू करें, do not multitask. Multitask. अब multitask क्या है? अभी बताता हूं, मिसाल देता हूं. Okay, let's see who is going to help me. Will you, Naveed, right? Your name is Naveed. Yes, okay. So Naveed, I'm going to give you an example of multitask. ठीक है? Naveed, मुझे ये बताएंगे कि आप इस सेमिनार में क्यों आए हैं? अब जरा मुझ पे गौर करना है कि Naveed इधर आ जाएं, बल्कि सामने आ जाएं आप, please.
Urdu mein hum baat karenge, theek hai? Please aajein, aajein. I know. But we are going to speak Urdu, right? Ab zara notice kijiyega, Naveed mujhe bata rahe hain ki ye aaj ke seminar mein kyun aaye hain. He is the speaker and I am the listener. Theek hai, ab aapne listener ko bhi mulahiza karna hai aur speaker ko bhi mulahiza karna hai. Please, aap meri taraf dekh ke baat karein, aap seminar mein kyun aaye hain? I just want to improve my conversation skills. That's why I came here. And any other purpose? Moreover, I have to deal with various persons in my life. Okay. In this way, I would be able to handle every situation. Achha, usse kya hoga? I would be able to have a good impression on people. Matlab, kis kisam ke logon pe aap impression dalna cha rahe? I want to prove myself that I can say something, I can communicate in a proper way. I want to have influence. Nahin, toh iska fayda kya hoga? Well, in this way, I would be able to have a good name. Name or fame, dono cheezein ikatthi aa jayengi, usse kya hoga? In this way, the people will know me and it will give me confidence. How will it give you confidence if people will know me? Chai aa rahi hai na abhi? Yeah, yeah. Log kaise confidence denge aapko? In this way, when I have a confidence, I can face any situation. Ek second. Hello? Main aapko na 10 minute mein dobara call karta hoon. Achha, haan, kya keh rahe the aap? I was saying that if I have a confidence, then I'm so sorry. Okay, I'm so sorry. No problem. Have you got it? Aisa hota hai ke nahi hota? I'm so sorry. Okay, I had to do it actually. A big hand for him, huh? Inka confidence khatam nahi hua. Inki jagah main hota na. Thank you very much, Naveed. This is so great. Yeah. So have you noticed this thing? कि अगर आप बात कर रहे हैं और कोई बंदा इस तरह का बिहेवियर मल्टीटास्किंग कर रहा है कि साथ-साथ जो है ना बात भी कर रहा, अच्छा फिर क्यों आया, एज़रा शू बंद कर देना और मोटर बंद करके आई, अच्छा फिर क्या हुआ, ये कैसे हुआ है? अब इसका मतलब है कि उस बंदे का दिमाग और 50 चीजों पे चल रहा है. ही और शी इज नॉट एक्चुअली लिसनिंग टू यू. मोबाइल को देख रहा है, टाइम को देख रहा है, तो दैट पर्सन इज एक्चुअली नॉट देयर. सो रिमेंबर वन थिंग, डोंट मल्टीटास्क. When you, guftugu mukammal kab hogi? Jab aap bolenge aur sunenge. Sunna bhi guftugu ka amal hai. Agar sunna nahi hoga, listening nahi hogi, to guftugu kabhi bhi mukammal nahi hogi. Ab jis tarike se maine unko suna hai, it's really very bad. So, aapko kya lagta hai ki hamari guftugu mukammal thi? No, but he was quite eager to tell me. Very eager, but I did not listen. To guftugu jo hai, wo mukammal nahi hogi. Mujhe ab yaad bhi nahi unhone kya baat ki. Because all the time I was moving around. So that doesn't mean you need to set down your cell phones or tabs. One thing. Ek cheez to ye hogi na, aapne mobile bhi side pe rakh diya. Baki cheezein bhi side pe rakh di. Ji, main aapko sunau. That actually means you have to be present at that moment. Ke us lamhe mein. Ab aap log is seminar mein baithe hue hain na. You have to be present at this moment. Ab aapke zehen mein ye nahi hona chahiye. Ke achha, yahan se farig hoke ghar jaunga. Aaj pata nahi kya pakaya hua hai. होता है ना, किसी के दिमाग में ये चल रहा होगा, मैंने दही भी लेके जाना है किसी के दिमाग. So the actual thing is you have to be present at the very moment when you are having the conversation. You have to be there and you need to talk and you need to listen to the person very very carefully, whatever he is saying, and your mind should be empty. Don't think about your argument with your boss. Now for example, आप यहीं बैठे हैं, आज आपका दिन अच्छा नहीं गुजरा, कोई मसला मसाइल हुआ, आप उसी को लेके बैठे हुए. आप देखें नवीद यहां तक पहुंचे लाहौर तक, ही इज कम ऑल द वे फ्रॉम फरूखाबाद, और ये अभी यहां बैठे हैं. कोई रस्ते में मसला हो गया, बैठ के सोच रहे हैं कि यार वो कैसे हुआ, क्यों हुआ, होना नहीं चाहिए था, या फिर किसी का मोबाइल जो है वो काम नहीं कर रहा, मोबाइल जेब में है और बेचारा यही सोच ही जा रहा है कि पता नहीं बैटरी खराब है या मोबाइल डेड हो गया है, अब मैं क्या करूंगा. राइट, डू यू अंडरस्टैंड? सो मल्टीटास्क का मतलब है, एक तो कोई और काम ना करें जब आप गुफ्तगू कर रहे हैं, एंड सेकेंड, do not put your mind somewhere else. You have to be at the present moment where the talk is going on. Okay, let's just go ahead. Ek naya word main aapko sikhaunga. English language ke teacher ke seminar mein aane ka fayda yahi hota hai. Likhiyega ye word, jo log likh rahe hain wo likh lein. Pontificate. P-O-N-T-I-F-I-C-A-T-E. Pontificate. Pontificate. P-O-N-T-I-F-I-C-A-T-E. Pontificate. पॉन्टिफिकेट का मतलब है किसी चीज के बारे में अपनी राय इतने वसूक के साथ देना कि आपसे बेहतर तो किसी को पता ही नहीं है. पॉन्टिफिकेट का मतलब क्या है? किसी भी चीज के बारे में अपनी राय, अपना ओपिनियन
इतने वसूक के साथ देना कि बस जो मैं कह रहा हूं ना वही सही है, मेरी बात सुनो, पल्ले बांध लो, सब झूठ बोलते हैं, सब धोखा देते हैं, मेरी बात जो है वही सही है. सो दैट इज व्हाट वी कॉल पॉन्टिफिकेट. सो इन योर कॉन्वर्सेशन, अब बताएं पॉन्टिफिकेशन होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? नेवर. डू नॉट पॉन्टिफिकेट, दैट्स द नेक्स्ट पॉइंट. डू नॉट पॉन्टिफिकेट. एंटर एवरी कॉन्वर्सेशन अस्यूमिंग दैट यू हैव समथिंग टू लर्न. हर गुफ्तगू में जब भी आप जाएं, जैसी भी गुफ्तगू है, आपके दिमाग में ये होना चाहिए कि मैंने इस गुफ्तगू से कुछ सीखना है, राइट? और अगर मैं अपना ओपिनियन दे भी रहा हूं, आई हैव टू गिव इट इन अ वे कि जी बाकी आपकी मर्जी है, मेरी राय ये है. इट्स नॉट दैट दैट यू आर गिविंग द ओपिनियन एंड देन यू आर फोर्सिंग द पीपल कि ये मेरी राय है और इसको आपने इस पर अमल करना है तो फिर ही कुछ होगा, वरना कुछ नहीं हो सकता. मैं कह रहा हूं यार, मैं होते हैं ना, मैं जो जो कह छड़िया बस ठीक हो गया, एंड देन आप भी मजबूर हो जाते हैं कि अच्छा जी अब इसने कह दिया तो क्या हो सकता है. ओके, ट्रू लिसनिंग रिक्वायर्स अ सेटिंग असाइड ऑफ वन सेल्फ. अब जो ट्रू लिसनिंग है ना, उसमें अपने आप को साइड पे रखते हैं. आप मुझसे बात कर रहे हैं, मैं आपकी बात को इसलिए नहीं सुन रहा कि मैं कितना आपसे रजामंद हूं और कितना आपकी इस बात से रजामंद नहीं हूं. मैं आपकी बात को इसलिए नहीं सुन रहा कि ये बात खत्म करे तो मैं अपनी बात शुरू करूं. बासकत होते हैं ना, आप कहते हैं इसकी जरा बात खत्म हो फिर मैं अपनी बात शुरू करता हूं, और फिर आप सुन नहीं रहे होते, आप इंतजार कर रहे होते कि जैसे ही ये बात खत्म करता है तो मैं अपनी बात जो है वो शुरू करता हूं. देयर इज अ कोटेशन, एवरीवन यू विल एवर मीट नोज समथिंग यू डोंट. एवरीवन यू विल एवर मीट नोज समथिंग यू डोंट. अग्री करते हैं कि हर वो शख्स जिससे आप मिलते हैं उसको कुछ ना कुछ ऐसा जरूर पता है जो आपको नहीं पता. तो इसका मतलब है कि देयर इज समथिंग टू लर्न फ्रॉम दैट वेरी पर्सन. आई मीन कभी कोशिश कीजिएगा, ये जो मिस्त्री मजदूर होते हैं जो घर बनाते हैं, उनके पास बैठिएगा और उनसे बातचीत शुरू करें तो आपको उनकी बातों में से भी कुछ सीखने को मिलेगा, राइट? आज जुमे का दिन है, तो मैं जब जुमे की नमाज पढ़ने के लिए गया तो मौलाना साहब ने बड़ी अच्छी एक बात कही. मतलब यूजुअली हम इस तरह की बातें एक्सपेक्ट नहीं करते, हमें ये होता है कि ज्यादातर जो बात होगी मतलब व्हाट दे एक्सप्लेन दे विल बी डूइंग इन दैट वन. लेकिन वो थोड़ा सा होता है ना मोटिवेट करना ऑडियंस को, जो लोग जुमा पढ़ने आए हैं. ही सेड कि अगर तवा ठंडा है तो उसके ऊपर रोटी डाल के रोटी जाया करने वाली बात है. ओके, एंड आई वाज लिटरली इंप्रेस्ड के वाह, जबरदस्त मिसाल है कि अगर तवा ठंडा है तो उसके ऊपर रोटी डालना, जितना मर्जी आटा अच्छा हो, जितनी मर्जी अच्छी आपने रोटी बेली हो, तो उसके ऊपर रोटी डालना रोटी जाया करने के बराबर है. अब इसका मतलब आप खुद निकाल लीजिएगा, इसका कोई भी मतलब हो सकता है. सो एवरीवन यू विल एवर मीट नोस समथिंग यू डोंट एंड एवरीबॉडी इज एन एक्सपर्ट इन समथिंग. आप सब लोग जो बैठे हुए हैं ना, अगर मैं फर्दन फर्दन आप लोगों से बातचीत करूं ना, आप सब लोग एक्सपर्ट हैं किसी ना किसी चीज में, और आपको वो पता है जो मुझे हरगिज नहीं पता. आई मीन आपने लॉ किया हुआ है, राइट? आप माशाल्लाह गैस फील्ड से रिलेटेड हैं, ठीक है? आपका ताल्लुक जो है इस्लामिक स्टडीज के साथ है, बिल्कुल इसी तरह आप जो है कंप्यूटर पढ़ाती हैं शायद. सो व्हाट यू नो आई डोंट नो दैट. सो इट मींस देयर इज समथिंग टू लर्न, राइट? सो एंटर एवरी कॉन्वर्सेशन के आपने उस गुफ्तगू से कुछ ना कुछ सीखना है. जब ये आपका माइंडसेट होगा, आपकी नॉलेज भी बढ़ेगी और आप गुफ्तगू में खुद को कंफर्टेबल भी फील करेंगे. अदरवाइज आप कहेंगे यार टॉपिक चेंज करो, ये ना करो, वो ना करो, एंड ऑल दैट. सो एवरीबॉडी इज एन एक्सपर्ट इन समथिंग. ओके, नेक्स्ट चलते हैं पॉइंट नंबर 3 पे. यूज ओपन एंडेड क्वेश्चंस. जब आप सवाल जवाब करें तो ओपन एंडेड जो क्वेश्चंस हैं उनको यूज करें. अब मैं बताता हूं ओपन एंडेड क्वेश्चंस क्या होते हैं. ऑलराइट, स्टार्ट योर क्वेश्चन विद हु, व्हाट, व्हेन, वेयर, व्हाई और हाउ. जैसे कहते हैं ना, आप यहां कैसे आए और आप किससे मिलना चाहते हैं, व्हाट, व्हेन, वेयर, हाउ, हु एंड ऑल दैट स्टफ. इफ यू पुट अ कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन यू आर गोइंग टू गेट अ सिंपल आंसर आउट. अब फर्ज करें अगर मैं आपसे यह कहता हूं, क्या आपको डर लग रहा था, क्या आपको डर लग रहा था, इसका जवाब क्या होगा? नहीं या हां. इसके अलावा कोई जवाब हो सकता है? नहीं. क्या आपको डर लग रहा था? नहीं या हां. आई मीन द आंसर कैन बी वेरी सिंपल. और अगर मैं ये कहूं तो आपको डर क्यों नहीं लगा, आपको डर क्यों नहीं लगा, ये क्या है? ओपन एंडेड क्वेश्चन, राइट? सो यू नीड टू आस्क ओपन एंडेड क्वेश्चंस. अब यहां पे मैं एक चीज आपको और बताता हूं. कॉन्वर्सेशन में कुछ लोग होते हैं जिनको हम कहते हैं डोर स्लैमर्स. डोर
slammers. Slam कहते हैं ठक दरवाजा बंद करना, होते हैं ना ठा करके भी, जैसे ये दरवाजा बंद हुआ है, ठा की आवाज आई है, तो ठा करके जो दरवाजा बंद करना है, that is what we call door slamming, and the people who do that, they are actually called door slammers. All right, anyways, door slammers are those people, when you start a conversation with them, वो शुरू में ही ठा करके दरवाजा बंद कर देंगे. कैसे करेंगे? आप में से किसी को क्रिकेट पसंद है? Right? Okay, very good. ये final match हो रहा है ना क्रिकेट का? ये कौन सा टूर्नामेंट चल रहा है अभी? PSL? पनामा लीग्स का. Okay. PSL. किसी को शौक है जाके PSL का ये मैच देखने का? जरा कहें उर्दू में कि मैं PSL का फाइनल मैच देखने के लिए जाऊंगा. कोई पागल ही होगा जो ये मैच देखने के लिए जाएगा. तबीयत सही है? ये कौन होते हैं? डोर स्लैमर. डोर स्लैमर करे ही ना बिल्कुल. डोर स्लैमर्स आर दीज पीपल. कि आपने कोई बात की, आपने कहा जी आजकल जो है मैं इंग्लिश सीख रहा हूं. बकवास, कोई फायदा नहीं है, जो मर्जी कर लो, तुझे वैसे भी इंग्लिश नहीं आनी, तो जो मर्जी कर ले. दीज आर द डोर स्लैमर्स. तो आपने देखा होगा डोर स्लैमर्स मिले हैं कहीं पे? एवरी टाइम आप कोई बात शुरू करते हैं, कोई टॉपिक शुरू करते हैं, वो सबसे पहले उसको बंद कर देते हैं. ये सो यू नीड टू अवॉइड एनी डोर स्लैमर्स एज वेल, एंड डोंट बी अ डोर स्लैमर. एक चीज और भी है, जब भी आप किसी के बारे में अपना ओपिनियन देने लगे हैं, अब हम सब लोग यहां पे बैठे हैं, फर्ज करें कि वहां से दरवाजे से कोई एंटर होता है या दरवाजे से कोई बाहर खड़ा है, मुझे अगर उसकी कोई बात करनी है ना, तो मुझे उसके साथ कोई एडजेक्टिव यूज नहीं करना चाहिए. बताता हूं वजह क्या है. अब फर्ज करें हम लोग यहां पे खड़े हुए हैं, मैं इन खवातीन के साथ यहां पे खड़ा हूं, राइट, और वहां पे कोई खड़ा हुआ है, तो मैं कहता हूं ये क्या कोई पागल लड़की लग रही है जो वहां पे खड़ी हुई है, ये कोई पागल लड़की लग रही है जो वहां पे खड़ी हुई है. ये कहती जी हाँ ये मेरी बहन है. बात समझ में आई ना? राइट. वो एक मूवी का भी डायलॉग है. मूवी में हीरो और हीरोइन एक ही जहाज पे सफर कर रहे होते हैं, तो हीरोइन जो है वो कॉफी ऑर्डर करती है, हीरो जो है उसके साथ फ्रैंक होने की कोशिश कर रहा होता है, कहता है एग्जैक्टली वेरी गुड. पता है चाय जो है ना, वो बूढ़ी बूढ़ी सी औरतें नहीं जो होती, बोरिंग किस्म की औरतें, वो चाय पीती हैं. आप तो माशाल्लाह यंग हैं, आप इसीलिए कॉफी पीती है. तो लड़की कहती मेरी माँ चाय पीती है. अब बताओ, गॉट द पॉइंट? सो डोंट गिव एनी एडजेक्टिव. एडजेक्टिव ना लगाए. गुरु खड़ा हुआ ना कहीं, इसका दिमाग खराब है, इधर खड़ा हुआ है. दूसरा बंदा कहे मेरा बड़ा भाई है. Things like that. So you need to avoid that as well. Okay, the next point is go with the flow. Ab go with the flow ka wo matlab nahi hai jo aap abhi samajh rahe honge. Go with the flow. That means thoughts will come into your mind. Go with the flow ka matlab hai ke khayalat aapke dimag mein aayenge. Aapne kya karna hai? Un khayalat ko yun dimag se nikal dena. Seminar mein baithe hain. कोई भी एकदम ख्याल आया कि सेमिनार के बाद आपने ये वाला काम करना है, अच्छा ठीक है हो जाएगा खत्म. सेमिनार के लिए बैठे हुए हैं, वो मोबाइल में ये प्रॉब्लम आ रहा है, उसको दिखा और देख लूंगा खत्म. सो गो विद द फ्लो मींस वेयर यू आर यू गॉट टू बी देयर. कोई दिमाग में ख्यालात आए भी, कोई ऐसी सोच आए भी, उस सोच को आने दे. सोच को आप रोक नहीं सकते, लेकिन उस सोच के आने के बाद आप उसे यूं अपने दिमाग से निकाल सकते हैं. दैट इज व्हाट इट मींस. इन अ टॉक शो द होस्ट ask a question out of nowhere. अब पता है क्या होता है टॉक शो में, कभी कभार जो होस्ट होते हैं टीवी पे, जो टॉक शो चलते हैं, करते करते वो आपसे ना एक सवाल करते हैं, और आप कहते हैं अच्छा जी ये सवाल का जवाब तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले दिया था. तो what does it mean? That host जो टॉक शो में है, mentally he was not there. He was waiting के जी मेरे पास, अच्छा अब ये जो भी, and this happens. सुनते सुनते ना, आप लोगों के साथ भी शायद हो रहा हो या हुआ हो, सुनते सुनते एकदम अल्फाज कानों के साथ जा रहे होते हैं, टकरा रहे होते हैं, लेकिन दिमाग नहीं काम कर रहा होता. जो भी बात की जाती है ना, वो पता नहीं चल रहा होता कि ये बात क्या की जा रही है, और फिर आप थोड़ा सा अपने आप को झटका देते हैं. देन यू कम बैक टू दैट वेरी पोजीशन. द नेक्स्ट पॉइंट इज इफ यू डोंट नो से दैट यू डोंट नो. इट्स अनदर इंपॉर्टेंट थिंग. इफ यू डोंट नो से दैट यू डोंट नो. टीचिंग से किसी का ताल्लुक है? ऑलराइट, वेरी गुड. टीचर्स को मैं एक कोटेशन डेडिकेट करूंगा इसी के बारे में. All right, mashallah, yes, I know. All right. If you don't know, say that you don't know. Okay, I give you a good example. Teacher. At times, you know, teachers kya karte hain, agar sawal ka jawab nahi bhi aata, then they try to handle the question aur student ko satisfy kar dete hain. To ek quotation hai,
the best teacher or the good teacher is the one who can answer any question without actually answering it. A good teacher is the one who can answer any question without actually answering it. Ab teachers ko bhi pata hoga ki bacche ne sawal kiya, aapko jawab nahi aaya, lekin aapne us sawal ko aisa zabardast tarike se ghumaya aur phir bacche ko jawab diya aur bacche ne kaha thank you very much sir or thank you very much madam, ki aapne kaha acche dekha question ko handle karna hota hai ki jawab bhi nahi diya and you actually answered. But do you think it's a good thing? No. Not at all. I mean, what you are doing through your conversation, what you are doing, you are adding information to the knowledge of people. And there comes your reliability. Ab agar mujhe aapne kuch bataya aur aapki us baat ko sunne ke baad maine aage tak phaila diya, right? Aur sabko maine bataya ki ji aap kahe ji authentic baat hai, main kahunga bilkul authentic baat hai, jinhone mujhe bataya hai to wo to kabhi aisi baat karte hi nahi hai. And if the thing is not authentic, hamari next interaction mein aapki credibility mere liye khatam ho jayegi. Credibility yahi hoti hai na ki har banda jo baat karta hai uski baat mein dam hota hai, wo baat sahi hoti hai, wo baat sachi hoti hai, wo baat haqeeqat pe mabni hoti hai. To agar ek do dafa if you're going to say something and then I have a feeling ki ye baat inhone sahi nahi ki ya kisi ne mujhe bataya ki jo aap baat kar rahe ho sahi nahi hai, kisne bataya aapko, and then you will lose your credibility. So that's another thing. If you don't know, say you don't know or I don't know. Have a courage to say I don't know. Aajkal ye thoda sa mushkil hai. Hum log kehte hain ki agar maine keh diya I don't know, iska matlab hai meri saakh ke upar hamla, ki acha main agar teacher hu yahan pe khada hu, kisi ne koi sawal kiya aur maine uska jawab mujhe nahi aata aur main ye kahun ki mujhe nahi pata, to ye log kahenge yaar isko to khud nahi pata to ye hame kya padhayega. We think like that. But remember one thing, nobody is perfect. Hai koi perfect? Sir, please. It's a half knowledge. It's a half knowledge. I don't know. It's a half knowledge. Well done. Well done. Very well done. Yeah. To say I don't know, it's a half knowledge. Very good. Exactly. Will you please stand up? Kafi ho gaya seminar, huh? Thoda sa zara aapko active kar le, then you can sit down. Yes. That's great. That's great. You might have noticed one thing in the seminar. Every time we come up with new stuff. Hota na ek hi seminar tayar kar liya, har hafte wahi seminar chalega. No, it's not that. So whenever I prepare activities, I always think ke topic kya hai, uske saath kuch. This is what we call energizer. Is tarah ki activities ko hum kehte hain. Ab aap log jab khade hone se pehle aur ab khade hone ke aur 2 minute ki activity perform karne ke baad apne aap ko dekhiyega, apna energy level dekhiyega kya hai. Acha ji, ye jo main activity karne ja rahe hain, isme kya hoga, main kahunga class. आप लोग क्या हैं? आप लोग मेरी क्लास हैं, राइट? एंड यू विल से यस. और गेम क्या है, आपने मेरा स्टाइल, मेरी आवाज का लहजा और जो मेरी टोन है उस टोन को आपने कॉपी करना है. व्हेन आई से क्लास, फॉर एग्जांपल इफ आई से क्लास, यस क्लास, यस, डू यू अंडरस्टैंड? या, दिस इज द गेम, दिस इज व्हाट यू आर गोइंग टू डू. ओके, सो लेट्स ट्राई. Class. Yes. Class. Yes. Class. Yes. Class. Yes. Class. Yes. Class. Yes. Class. Class. Yes. Yes. Class. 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 Yes. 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 Class. Yes. Class. Yes. Class. Yes. Class? Yes. Class? Yes. Class? Yes. Class? Yes. All right, well done. Thank you. Sit down, please. A big hand for you. You performed well. Yeah? Kuch tension utri seminar ki, okay? That's why it's important to do these type of things. All right, don't worry. We have more activities afterwards. That's right, absolutely. I mean, when you say class, happily, you say class, angrily. Word is same. This is what we call intonation. And the way you are answering, the way you are saying yes, that is actually the reflection of that, right? Intonation, we call it intonation. And this is very important in conversation, by the way. Intonation is the use of voice according to the message. If the message is happy, your voice should be cheerful. If the message is sad, your voice should be sad. If you are heartbroken,
Your voice should say that you are heartbroken. If you have a headache, there should be the pain in your voice. If you are having a headache and there is no pain in your voice, then people will not believe you. Let's try. Ladies and gentlemen, aaj mere sar mein shadeed dard ho raha hai. You are laughing, see that? Ek bande ke sar mein dard hai aur aap log muskura rahe hain aur apne chehron pe dekhen. You are smiling. Why are you smiling? Because? Yeah. You know, sometimes you go somewhere and you say something full of passions. Aapko lagta hai ki main passion se keh raha hoon aur aage se jawab aata hai, chal lo. This happens because people don't believe you. Why? Because your intonation does not matter. And remember, intonation is basically the voice that comes from your heart. The voice that comes from your heart. Aur ye wahi awaaz hai jo aapki feelings ko transfer karti hai. Kabhi aapne dekha hoga ki aap koi khutba sun rahe hain ya koi takreer sun rahe hain aur us takreer mein maut ka zikr aa jata hai. ठीक है और वो तकरीर सुनते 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 आपकी आंखों से आंसू टपकने शुरू हो जाते हैं और आंसू तब टपकेंगे जब वो तकरीर करने वाला सुनाने वाला उसका सुनाने का अंदाज रुलाने वाला होगा तो रोना आएगा. अगर उसका अंदाज रुलाने वाला नहीं है तो रोना नहीं आएगा. बिल्कुल. सो दिस इज द हाइट ऑफ कॉन्वर्सेशन, हाइट ऑफ गुड कॉन्वर्सेशन, के आपने अगले बंदे को सुनने वाले को इतना हिप्नोटाइज किया है कि वो उसकी फीलिंग्स आपके कंट्रोल में आ गई. I mean, इससे बढ़ के और क्या होगा. कम्युनिकेशन कॉन्वर्सेशन का पर्पस कि आपने अगले बंदे को इतना हिप्नोटाइज किया है कि वो आपकी बातों की वजह से ही स्टार्टेड टू क्राई. और अगर आपकी बातों की वजह से कोई हंसना शुरू कर दे उसका मूड चेंज हो जाए तब भी आपने बड़ा पॉजिटिवली किसी को हिप्नोटाइज किया. सो दैट इज द पर्पस ऑफ गुड कॉन्वर्सेशन. Okay, number 6, don't equate your experience with your listeners. Ki aapka jo tajruba hai wo apne listeners ke tajrube ke sath mat usko barabar kare. Right, iski badi achhi ek misal deta hu aur aap samajh jayenge. Aur ye wo cheeze hain jo aam taur pe hum log karte hain. Main bhi yahi karta hu, theek hai. Aur main ye discuss kar raha tha Ms. Shumaila se, inko main bata raha tha ki seminar karne ka sabse zyada fayda mujhe hota hai, aap logon ko baad mein hota hai. सेमिनार का जब हम फाइनल करते हैं ना टॉपिक, मैंने आपको बताया था 10 से 12 घंटे मैं लगाता हूँ वक्फे से कंटेंट डिसाइड करना, उससे रिलेटेड किताबें पढ़ना, आर्टिकल्स पढ़ना और फिर जाके वो कंटेंट. सो उसका सबसे ज्यादा फायदा मुझे होता है. अब ये जब हमने सेमिनार डिसाइड किया कॉन्वर्सेशन पे, मैंने खुद इसको पढ़ा, देखा कि मैं कितने ब्लंडर्स करता हूँ. मतलब मैं भी तो बातचीत करता हूँ ना, तो मेरी जो बातचीत है उसमें मैं कितने ब्लंडर्स करता हूँ और कैसे मैं उसको ओवरकम कर सकता हूँ. अच्छा जी, डोंट इक्वेट योर एक्सपीरियंस विद द लिसनर्स. अब आपने कभी ये एक सिमिलर सिचुएशन देखी होगी, एक बंदा आके आपको कहता है कि आज मेरे सर में दर्द हो रहा है, आज मेरे सर में दर्द हो रहा है. आप कहते हैं मैं तो खुद अभी दो पैनाडोल खाई है, तुम्हारे सर में क्या दर्द होगा, मेरे सर में तो उससे भी ज्यादा दर्द हो रहा है. राइट, किसी ने बताया अपनी बीमारी का और आप भी शुरू हो गए, हाँ एक दफा मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था, बड़ी मुश्किल से जान बची थी, ऐसे होगा वैसे होगा, ये हो गया वो हो गया एंड ऑल दैट. और उससे क्या होगा कॉन्वर्सेशन में. अब देखिए ना, अगर आपने मुझे अपने सरदर्द का बताया है, उसके बदले में आप मुझसे क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, हमदर्दी, सिंपथी, हमदर्दी एक्सपेक्ट कर रहे हैं और मैं आप उसका कोई हल बताऊं. ठीक है, और अगर मैंने जवाब दिया कि मेरे अपने सर में दर्द हो रहा है तो आप कहें भाई अल्लाह तू भी खा, मैं तो खा आया हूं, तू भी खा, चुप करके बैठ जा. लाइक सो द थिंग इज, डू नॉट इक्वेट योर एक्सपीरियंस विद देयर्स. अगर कोई आपको अपनी बीमारी की कहानी सुनाता है, अपनी नाकामी की कहानी सुनाता है, उस नाकामी की कहानी को अपने साथ या अपनी कहानी के साथ कभी भी रिलेट ना करें, बिकॉज ऑल द पीपल आर डिफरेंट. उसके नाकाम होने की कोई भी वजह हो सकती है. एक दफा मुझे शौक हुआ, बड़े बड़े शौक हुए, शौक उर्दू वाला शौक है, इंग्लिश वाला शौक नहीं है. शौक हुआ जी किसी एयरलाइन का जो ऑफिस नहीं होता वहां पे कोई जॉब कर लेता हूं. मैंने इस तरह की बड़ी हरकतें की हुई हैं. आई थॉट कि किसी एयरलाइन के ऑफिस में जॉब करता हूं और वहां पे अपने सीवी ड्रॉप करता हूं और देखता हूं अगर एयरलाइन की जॉब मिल जाए वाइट को. ये उस वक्त की बात है जब मैं अभी डिसाइड कर रहा था कि मुझे क्या बनना है पढ़ाई के साथ साथ. आई वॉज डिसाइडिंग व्हाट आई हैव टू डू. आई मेट अ पर्सन, अ फ्रेंड ऑफ माइंड फ्रेंच लैंग्वेज की क्लास में मेरे साथ था, सुहेल उसका नाम है. I don't know where is he now. We are not in contact. तो मैंने उसको बताया कि मैंने एयरलाइन में जो है जॉब के लिए इस तरह से ऑफिस जो होते हैं ना उनके टिकट वाले वहां पे अप्लाई किया है, सीवी भेजा है. वो कहता है यार मैं आपको डिसअपॉइंट तो नहीं करना चाहता.
اس نے اپنی جیب سے مختلف ایئر لائنز کے جو ٹریول ایجنٹس کے ہوتے ہیں نا ایڈریسز کارڈ، ڈھیر سارے کارڈ نکالے، کہتا یہ دیکھو میں 25-30 سی ویز ڈراپ کر چکا ہوں، مجھے ابھی تک ایک کال بھی نہیں آئی، 25-30 سی ویز ڈراپ کر چکا ہوں، مجھے ابھی تک ایک کال بھی نہیں آئی، اور اگر میں ہوتا ویسا تو اسے کہتا اچھا دفع کرو، کیا کہتے ہیں لانت بھیجو، آپ کو نہیں آئی کال تو پھر ایسے ہی ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے. تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں، اپنا ایکسپیرینس لوگوں کے ایکسپیرینس کے ساتھ جوڑ کے اور پھر ان کی ناکامی کو اپنی ناکامی بنا لیتے ہیں، ان کی بیماری کو اپنے اوپر مسلط کر لیتے ہیں. یہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ آپ کو آپ کی کہانی سننے کے بعد نہ کہتے ہیں اچھا میں تمہیں ایک گولی بتاؤں گا، وہ گولی کھانی ہے تم نے، تمہیں اس سے فرق پڑ جائے گا، پہلی خوراک سے ہی فرق پڑ جائے گا. Do you understand? So this actually happens when you are going to relate your experience with their experience. But actually things are entirely different. So if they are talking about having lost a relative, خدا نہ خواستہ کسی کا کوئی رشتہ دار فوت ہو گیا، اب وہ کانورسیشن میں آپ نے معاملات کو خوشگوار کرنا ہے، اگر آپ بھی اسی طرح کی باتیں شروع کر دیں گے تو ڈیفینیٹلی تھوڑی سی سچویشن جو ہے وہ دیٹ ول بی سیڈ ون. سو اف دے آر ٹاکنگ اباؤٹ ٹربل ایٹ ورک، ڈونٹ ٹیل دیم ہاؤ مچ یو ہیٹ یور جاب. کسی نے آپ سے آ کے کہا کہ جی بڑی مشکل جاب ہے میری، باس تو ٹکنے ہی نہیں دیتا مجھے، سارا دن کچھ نہ کچھ، اور 6 بجتے ہیں تب کوئی نئی فائل پکڑا دیتے ہیں، اور آپ آگے سے کہہ رہے ہیں ہاں یار میرے ساتھ بھی ایسے ہی ہے کہ میرا بھی جو باس ہے وہ بھی یہی کرتا ہے، اینڈ آل دیٹ سٹف. سو یو نیڈ ایٹ لیسٹ، آئی مین یہ ہوتا ہے یو گو وتھ سم باڈی، جو اچھے مضبوط مائنڈ کے لوگ ہیں نا وہ لوگوں کی باتوں، یہ ہوتا ہے باتوں میں آنا، کسی نے جو بات کی آپ نے بھی ساتھ اسی طرح اپنی بات کرنا شروع کر دی، کسی نے جو کہا آپ نے بھی ساتھ شروع کر دیا. سو باتوں میں نہیں آنا، آپ نے کانورسیشن میں دیکھنا ہے کہ ویئر ڈو آئی اسٹینڈ. اور پتہ کیا ہوتا ہے، کسی کو اگلوانے کا آسان طریقہ یہی ہے، کسی کو کچھ بھی اس سے اگلوانا نہیں، ہم دوستوں میں کرتے ہوتے تھے، جس سے جو چیز اگلوانی ہے نا اسی سے ریلیٹڈ باتیں کرنی شروع کر دو. یار پتہ ہے کیا، پاکٹ منی سے گزارا نہیں ہوتا. ایک دفعہ میں نے نا ابو کے پیسے پڑے ہوئے تھے تو اس میں سے میں نے نا 50 روپے نکال لیتے، لیکن یہ ہے کہ ابو کو پتا نہیں لگا تھا، میں نے بڑی چلاکی سے نکال کے پہلے سائٹ پہ رکھے کہ اگر ابو کو پتا لگے گا تو کہوں گا کہ یہیں پہ پڑے ہوئے تھے، اور لیکن میں نے 50 روپے نکال لے. اب جو اگلا بندہ ہوگا نا ہلکے دل والا کہ ہاں میں نے بھی ایک دفعہ 100 روپے نکالا تھا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. تو یہ طریقہ ہوتا ہے کسی کو اگلوانے کا، اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں، اگر وہ ہلکے دل کا ہوگا نا وہ فوراً آپ کو اپنا ایکسپیرینس اس سے ریلیٹڈ بتا دے گا. اور یہ بات بھی پلے باندھ لیں کہ ہو سکتا ہے کوئی آپ سے راز اگلوانا چاہ رہا ہو، لیکن اگر آپ نے کسی سے راز اگلوانا ہے تو یہ طریقہ بہترین ہے، 2-3 دوست بیٹھیں کسی ایک چیز کے متعلق بات شروع کریں، اگر فرض کریں کسی کا پتا کروانا ہے کہ اس کا انٹرسٹ کہاں پہ ہے، شروع کریں انگیجمنٹ کی بات کہ جی وہ فلاں کی انگیجمنٹ ہوئی ہے تو وہ ان کے جو ریلیٹیوز ہیں وہیں پہ تھا تو وہ ان کی پسند بھی تھی لیکن انگیجمنٹ ہوگی، اچھا ہو گیا. دوسرے سے پوچھیں وہ بھی بتائے گا ہاں یار. تو تیسرا جو ہے نا اپنے آپ کو کہ میں کیوں پیچھے رہ جاؤں، دو باتیں کر رہے ہیں اور اصل میں دو جو ہے وہ کہانیاں بنا کے سنا رہے ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ ہم کہانیاں بنا رہے ہیں، تو تیسرے کو آپ اس طریقے سے اگلوا سکتے ہیں، رائٹ، چور پکڑ سکتے ہیں. آئی کین گیو یو اندر گڈ ایگزامپل، میں یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں پڑھاتا رہا ہوں، UCP میں، وہاں پہ میں نے کوئی 7-8 سال پڑھایا. اور ایک دفعہ کیا ہوا کہ میں کلاس میں گیا تو کلاس میں ایک ریپر پڑا ہوا تھا، شاید وہ کسی سپاری کا ریپر تھا، جو نہیں چھالیا وغیرہ کھاتے ہیں، چھالیا کا ریپر تھا. میں نے وہ ریپر اٹھایا اور اس کو جیب میں ڈال لیا، وہ ریپر تھا ہم تم کا، رائٹ. اب کلاس میں نے شروع کی، کسی کو نہیں بتایا کہ یہ ریپر جو ہے میں نے اٹھا کے جیب میں ڈال لیا. میں نے بچوں سے پوچھا کہ آپ لوگ یہ ٹافیز کینڈیز اور چھالیا اس میں سے کیا کیا کھاتے ہیں، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، وہ ہم تم والے 4-5 نکل آئے. میں نے کہا 50 کی کلاس میں سے 5 تو مل گئے، اب باقی بھی تلاش کرتے ہیں کہ ان 5 میں سے کون ہے. میں نے کہا اچھا یہ 5 لوگ ہیں جن کو ہم تم بہت پسند ہے، انہوں نے کہا ہاں جی. میں نے کہا اچھا چلیں دیکھتے ہیں کہ آپ کو ہم تم کتنا پسند ہے یا جو بھی چھالیا ہے وہ کتنی پسند ہے، تو آپ میں سے مجھے یہ بتائیں کہ آج کلاس میں آنے سے پہلے کس نے وہ چھالیا کھائی ہے. ایک بچہ، سر میں نے ابھی کھائی ہے. میں نے کہا تو باہر آ جا، یہ ریپر تم نہیں پھینکا. I caught him. See the clock. Thank you. Thank you. ایک اور مثال شیئر کرتا ہوں، مطلب یہ چیزیں اگر آپ اپنے اندر ایڈ کر لیں نا تو بڑا مزہ آتا ہے، اور ان اسٹوڈینٹس نے بھی انجوائے کیا اس چیز کو. ایک دفعہ کیا ہوا، سیم UCP کے پرانے کیمپس میں جو گلبرگ میں تھا، وہاں پہ میں لیکچر دے رہا تھا اور لیکچر دیتے ہوئے میں بورڈ پہ کچھ لکھ رہا تھا اس طریقے سے، اتنے میں کسی نے کتے کی آواز نکال لی، بڑی جینون سی آواز، ٹھیک ہے. اور جیسے ہی میں مڑا، سب کے سب سنجیدہ. اب اتنے 50 لوگوں میں ایک
डॉग को पकड़ना इट्स क्वाइट डिफिकल्ट, बहुत मुश्किल है. और बच्चे भी ऐसे हैं जो नहीं बताएंगे आपको. अब अगर मैं ये पूछिए किसने आवाज निकाल ली, कौन है ये, जब तक मुझे बताएंगे नहीं मैं क्लास नहीं पढ़ाऊंगा. नहीं, ऐसा नहीं किया. आई एंजॉयड, मैंने कहा वाह कैसी जबरदस्त आवाज है. मैंने कहा आप लोगों को पता है कि ये एक नेचुरल टैलेंट होता है जानवरों की आवाजें मुंह से निकालना. पूरी क्लास संजीदा. मैंने कहा ये आपने अक्सर देखा होगा, कुछ लोग मुंह से मौसीकी बजाते हैं, कुछ लोग मुंह से जानवरों की आवाज निकालते हैं, और ये एक टैलेंट है. और इस तरह के लोग बड़े जहीन होते हैं. और दिस इज रियली गुड. आई मीन आपको तो चांस मिलना चाहिए जिसने भी किया है. आई डोंट माइंड जो भी है, बट इट वॉज रियली जेन्युइन. मुझे वाकई लगा कि कोई कुत्ता अंदर आ गया, बड़ी जेन्युइन आवाज है. तो फिर खुद ही जिसने निकाली थी ना, वो साथ में कहा सर ये था. मैं कहा आजा भाई, ओके गेट आउट ऑफ द क्लास एंड ऑल दैट स्टफ. सो दिस इज हाउ यू कैन एंजॉय एंड यू कैन शो यूज योर गुड कॉन्वर्सेशनल स्किल्स. सो बात समझ आ गई. अपना तजर्बा कभी भी किसी के साथ आपने बराबर नहीं करना. जो बंदा जो बात कर रहा है, और ये भी चलाक बन के देख रहे हैं कि कहीं वो आपको उगलवाने की कोशिश तो नहीं कर रहा. ओके, अनदर थिंग, आप लोगों ने एक काम करना है. इसको कहते हैं 30-second एलिवेटर इंट्रोडक्शन. एलिवेटर किसे कहते हैं? लिफ्ट को. लिफ्ट होती है ना जिससे आप ऊपर जाते हैं. आप सब लोगों ने अपना 30-second एलिवेटर इंट्रोडक्शन रेडी करना है. और ये होता है क्या बेसिकली, आप कहीं जा रहे हैं, अचानक किसी से मिले लिफ्ट में, बेसिकली है लिफ्ट के लिए. लेकिन हम लोग कहीं भी किसी से मिले, बस में सफर कर रहे हैं, दो मुसाफिर इकट्ठे खड़े हुए, बस का इंतजार कर रहे हैं, दो लोग इकट्ठे खड़े हुए, लाइन में लगे हुए किसी चीज की, दो लोग इकट्ठे खड़े हुए, दैट इज कॉल्ड 30-second एलिवेटर इंट्रोडक्शन. के 30 सेकेंड के अंदर अंदर आपने बताना है कि आप कौन हैं, क्या करते हैं, कहां से आए हैं, और आपकी स्ट्रेंथ्स क्या क्या है. सो हैव यू थॉट अबाउट इट कि 30 सेकेंड में मैं अपने बारे में बता. कोई आपसे पूछता है जनाब आपका तारुफ, आपका तारुफ, अब आप शुरू ही कहां से करते हैं जी. अच्छा मेरा नाम ये है और मेरे फादर का नाम ये है और मैं लाहौर में रहता हूं. अब इन चीजों से उसका कोई ताल्लुक है? नो. 30 सेकेंड में आपने किसी बंदे को इंप्रेस कैसे करना है? इंप्रेस किस चीज से करना है? जो आप करते हैं उसी से करना है. ये नहीं कहना हाय आई एम सलमान खान, ये नहीं कहना. जो आप हैं, जो आप करते हैं, 30 सेकेंड में उसमें से चीदा चीदा चीजें निकाल लें, बड़ी बड़ी चीजें निकाल लें कि अच्छा मैं ये बताऊं, ये बताऊं, ये बताऊं. 30 सेकेंड, इससे ज्यादा नहीं. लंबी कहानी का किसी के पास टाइम नहीं होता. इन 30 सेकेंड्स यू हैव टू गिव योर एलिवेटर इंट्रोडक्शन. ठीक हो गया? सो यू नीड टू वर्क ऑन दैट एज वेल. एंड वन मोर थिंग, कॉन्वर्सेशंस आर नॉट अ प्रोमोशनल अपॉर्चुनिटी. बासकत क्या होता है, हम लोग कॉन्वर्सेशन को कहीं पे जाते हैं. आप सेमिनार में आए, यहां पे 4-5 लोग पहले आ गए, आपस में बातचीत शुरू की, वो एक ने कहा मौका अच्छा है, फायदा उठाओ. वो अपनी जो कैंपेन होती है या अपनी कंपनी या उसकी कोई प्रोडक्ट, उसके बारे में बताना शुरू कर दिया. राइट? उससे क्या होता है कि आई मीन एट द इनिशियल स्टेज इफ यू आर गोइंग टू टॉक अबाउट द प्रोडक्ट और सर्विस योर कंपनी इज ऑफरिंग, और आपको लगा कि अच्छा इतने लोग हैं, ये 5 नए लोग सुन रहे हैं, इनको मैं बताता हूं कि हम क्या करते हैं, सो दे विल नॉट टेक दैट इंटरेस्ट. राइट? सो कॉन्वर्सेशंस आर नॉट अ प्रोमोशनल अपॉर्चुनिटी कि जी गुफ्तगू हुई तो मैं साथ ही बताऊं. मैं इंग्लिश लैंग्वेज पढ़ाता हूं और इंग्लिश पता है आपको सबकी जरूरत है, और आप आए इंशाल्लाह, आप देखें बड़ी अच्छी फर फर आप इंग्लिश बोलेंगे. और मेरा रिक्शे के पीछे भी मेरी तस्वीर लगी होती है, वो मैं ही हूं, आपने देखा होगा, वो मैं ही हूं. आप आए बड़ा फायदा हो. अब क्या हुआ कि बात कहीं, और मैं अक्सर अगर कहीं जाता हूं ना किसी सेमिनार में, आपको अपना बता रहा हूं, आई डोंट टेल आई एम इंग्लिश लैंग्वेज टीचर. आई डोंट टेल अनलेस समबडी आस्क्स मी. मजा तब है कि जब मैं इंग्लिश बोलूं तो फिर कोई कहे कि जी आप क्या करते हैं. अब इसका मतलब उस बंदे की दिलचस्पी है. एक ये है कि मैंने खुद से बताया कि मैं क्या करता हूं. सेकंड, मुझे देख के मेरी बातें सुन के किसी ने खुद पूछा कि जनाब आप क्या करते हैं. फर्क होगा कि नहीं होगा? सो दिस इज व्हाट यू नीड टू डू. दिस शुड बी डन एक्चुअली. ओके, ऑलराइट. हमारी ये आजकल की जो नस्ल है, बल्कि आप सब लोग माशाल्लाह हम भी उसी में शामिल है, 21st सेंचुरी, तो उनसे अगर आप ये भी पूछे ना कि जनाब आज क्या हाल है, कैसे हैं आप, जवाब क्या आना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक. हाउ आर यू, हाउ आर यू का जवाब क्या आना चाहिए? आई एम फाइन थैंक यू. लेकिन जवाब क्या आता है? हाउ आर यू, कैसे हैं आप? आपने मेरा फेसबुक का स्टेटस नहीं देखा, कैसे हैं आप? आपने मेरा फेसबुक का स्टेटस नहीं देखा? छोड़ो यार, वहां पे जाके देखो मैं कैसा हूं. आई मीन यू गेट टू नो अबाउट दैट, दे आर नॉट हियर. ओके, 3 more points, बट बिफोर वी डू दिस वन, लेट्स हैव अनदर एक्टिविटी. लेट्स जस्ट डू दिस. अच्छा, आपको खड़े होना है सबको, हर एक्टिविटी का, एक्टिविटी खड़े हुए बगैर नहीं हो सकती, ठीक है? और यू नीड टू फाइंड अ पार्टनर जिनके साथ आपने फेस टू फेस खड़े होना है.
face to face. You can do it there. Yeah? Is it okay for you? Okay, you can, then you three of you can do. Alright. Aapke saath koi nahi. Aap idhar muh karein. Just a minute. You have to join him. Yeah. Face to face. Jib se haath nikal dein. Yeah, like this. Face to face. She's there. Aap phir aisa karein. Aap is side pe aajein. Dekhte main dekhta hoon. He is also there. Aap unke paas chale jayein. Unke paas aajein. Alright. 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 Aap kidhar bhai? To usko paas bulaein. Hain darmiyan mein dekhein. Kebab mein mirch masala nahi banna. Aajein idhar aajein. Inke saath aajein aap. Bas baki sab theek ho gaye. Alright, alright. Achha, ab aap logo ne ek se do minute mein ek dusre ko batana hai ki aaj is seminar mein abhi tak humne kya kya discuss kiya. Theek ho gaya? Ek se do minute mein aapne inko batana hai ki aaj ke seminar mein humne sabse pehle ye sikha, ye sikha, ye sikha. Yani actually you are going to teach. Baat samajh rahe hain? You are going to teach. Batana hai aise andaaz mein ki aap jaise ye seminar conduct kar rahe hain. You are the trainer and you are going to tell. So let's try. Class? Yes. हाँ, response थोड़ा late आया. सबसे पहले एक ने realize किया और फिर बाकियों ने भी आहिस्ता आहिस्ता copy किया. Let's just try again. Class? Yes. Good. When I say teach, you will have to start. Yeah, A will teach B and B will be a good listener. B will be a good listener. And when I say switch, जब मैं कहूँगा ना switch, तो फिर A खामोश हो जाएगा. और बी जो है जो चीजें रह गई हैं वो बी बताएगा. ठीक हो गया? इसी सेमिनार से रिलेटेड समझ आ गई बात. ओके क्लास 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 बेटर प्लीज स्टार्ट. चोर कैसे पकड़ते हैं? हाँ, good. खुल के बोलें, खुल के. ऐसे नहीं, इसको छोड़ दें, नहीं गिरते. इसको छोड़ दें. Good. Good. जेब से हाथ निकालें, इसको छोड़ दें. ये खड़े हो जाएं, आराम से, easy हो. फिर वो हाथ आगे बांध लें. ऐसे रखें हाथ. बताएं उसको. आप सुन रहे हैं कि बता रहे हैं? बता. तो बताएं फिर तरीके से बताएं. भूल गए? भूल गए? ओके गुड. आप ऐसा करें मिस, आप साइड पे आ जाएं. तीनों एक दायरा सा बना लें. आप भी साथ खड़ी हो जाएं. बस ठीक है. एक सर्कल सा बना लें. आप भी इधर ही रहें. ऑल राइट क्लास क्लास. थैंक यू. सिट डाउन प्लीज. गुड जॉब. वंडरफुल. Feeling okay now? Yes. You know why? Dil ki bhadas nikal gayi hai. That was very important. Yeah. Okay. Please. Please. It is not only energizer tha, but we will get the experience ki humne jo padha tha, usme se kitni baatein yaad thi aur kitni baatein wo reinforcement ho. Exactly. And there is another thing. It is said, the best way of learning is teaching. The best way of learning is teaching. Why? वो जब, I mean, you are teacher, we got teachers here. याद है वो पहला दिन जब पढ़ाना शुरू किया था, फिकर होती थी कि अगर बच्चे ने कोई सवाल कर लिया और जवाब ना आया तो क्या करेंगे? और उसके लिए lectures तैयार करते थे और वो जो चीज़ पहले नहीं भी सीखी थी, उसको भी दोबारा से सीखा और you know we taught ourselves. जो teacher ने पढ़ाया था, उसके बाद खुद से उसको revise किया, prepare किया and then we taught. So teaching is the best way of learning. कुछ भी सीखना चाहते हैं, बेसिक नॉलेज लेके पढ़ाना शुरू कर दें. सीखते जाएं और सिखाते जाएं, सीखते जाएं और सिखाते जाएं. ओके नेक्स्ट सिंपल पॉइंट इज ट्राई नॉट टू रिपीट योरसेल्फ. ट्राई नॉट टू रिपीट योरसेल्फ गुफ्तगू के दौरान बार बार एक ही बात.
अब इस बात को मैं लिंक करता हूं, आपने आमतौर पे देखा होगा बच्चे मां का या बाप का, या मां का ज्यादा, मां का कहना नहीं मानते, पता है क्यों? बहुत सारी वजूहात हैं, लेकिन मां एक बात को बार बार रिपीट करती है, ठीक है? अगर मां ने ऐसा रोब रखा हो ना कि मैं जो बात करती हूं ना, मैं एक दफा कहूंगी और उस पर अमल करना है, और दूसरी दफा वो बात नहीं करेगी मां, दूसरी दफा वो अमली तौर या जो कुछ भी है वो अमली तौर पे जो है ना वो उससे जबरदस्ती वो काम करवाएगी, दैट टाइप ऑफ मदर इज गोइंग टू बी हैविंग गुड कंट्रोल ओवर द चिल्ड्रन। और अगर एक मां बच्चा सोया हुआ उसको कहती है बेटा उठ जाओ, अच्छा अम्मी उठता हूं, पांच मिनट के बाद दोबारा बेटा मैंने पहले भी कहा है उठ जाओ, अच्छा अम्मी उठता हूं, बेटा उठो भी, अच्छा अम्मी उठता हूं, बेटा उठ जाओ, बेटा उठ जाओ, तो वैसी मां को बच्चे उठाने में बड़ी मुश्किल पेश आती है। और अगर बच्चे को पता हो ना कि अम्मी ने पहली दफा कहना है बेटा उठ जाओ और दूसरी दफा अम्मी ने उठा के बिस्तर से पटाख नीचे जो है ना फेंक देना है, या फिर अम्मी ने आके उठा के जो है ना सीधा वॉशरूम में ले जाना है एंड ऑल दैट, तो वो बच्चा जो है वो पहली दफा कहने से उठ जाएगा। तो जब आप अपने अल्फाज को दोहराते हैं, अपनी बात को बार बार रिपीट करते हैं, यू आर वेस्टिंग योर वर्ड्स नंबर वन, एंड नंबर टू देन द पीपल विल नॉट लिसन टू यू, ठीक है? फिर यही होगा, वो मां का काम है कहना, वो तो कहती रहती हैं, कहती रहती हैं, कहती रहती, एक ही बात, राइट? इसीलिए कहते हैं कि जो मां बाप हैं, गुफ्तगू ही हम बात कर रहे हैं, आगे बढ़ते हैं, जो मां है खास तौर पे, मदर शुड नॉट शाउट एट द चिल्ड्रन। मां जो है वो बस उस वक्त चिल्लाएगी जब पानी सर से गुजर चुका होगा, और अगर मां हर चीज पे चिल्ला रही है और बेटा खाना खा लो और बेटा पानी पी लो और बेटा ट्यूशन चले जाओ, चिल्ला रही है, चिल्ला चिल्ला के जो चिल्लाने का असर है वो क्या होगा? खत्म हो जाएगा। उसके बाद बच्चा कहेगा ये तो नॉर्मल भी ऐसे ही बात करती हैं। और अगर किसी चीज पे मां चिल्ला, यही होता है ना, मां बाप चीखते हैं चिल्लाते हैं, बच्चे जो हैं वो सुनी अनसुनी कर देते हैं, क्यों? क्योंकि वो एक ही बात बार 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 रिपीट करते हैं। तो जो चीजें एक्सट्रीम पे होनी चाहिए ना, अब फर्ज करें कि मैं सिर्फ उस वक्त चिल्लाता हूं जब पानी सर से गुजर चुका था, और बहुत कम, महीने में कोई एक दफा होता है या महीने में कोई दो दफा होता है, तो तब मेरे उस चिल्लाने में अहमियत होगी, अदरवाइज दैट विल बिकम द पार्ट ऑफ द रूटीन। सो ट्राई नॉट टू रिपीट योरसेल्फ, काम की गुफ्तगू हो, बच्चों के साथ बात कर रहे हो, राइट? और कोई आप अपना पॉइंट दे रहे हैं बार बार, एक ही बात एक ही बात एक ही बात, यू शुड नॉट डू दैट। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है स्टे आउट ऑफ वीड्स, एंड वी गॉट कपल मोर एंड देन वी गोना फिनिश। स्टे आउट ऑफ वीड्स, वीड्स किसे कहते हैं? झाड़ियों को जो पौधों के साथ एक्स्ट्रा में नहीं उगाती, स्टे आउट ऑफ वीड्स। अब वीड्स क्या है? आप बात कर रहे हैं और आप बात करते करते कहते हैं वो, अच्छा मेरा ख्याल है कि ये बात है 2003 की, नहीं 2003 में तो हम लोग नए नए यहां पे आए थे उस वक्त, नहीं ये मेरा ख्याल है बात है 2004 की, हाँ शायद 2004 की बात है, और मुझे याद पड़ता है कि मार्च का महीना था और उस वक्त ना मौसम अच्छा था और मार्च का वो महीना था, और हाँ शायद 25 मार्च थी या 24 मार्च थी, और उस वक्त जो है ना वो जुमे का दिन था, हाँ क्योंकि उस दिन जो है ना मैंने कमीज सलवार पहना हुआ था जुमे, बात समझ रहे हैं? व्हाट इज दैट? वीड्स, आई मीन यू डोंट केयर, यू डोंट केयर कि वो कौन सा दिन था, कौन सा साल था, भाई बात बता, जो बात करना चाह रहे हो वो बात बताओ, ये आप बातें क्यों कर रहे हैं कि अच्छा वो फलां दिन था फलां साल था ऐसे था वैसे था, राइट? सो स्टे आउट ऑफ वीड्स इन योर कॉन्वर्सेशन। अब अगर आपसे मैं ये पूछता हूं कि जनाब आप इस्लामाबाद गए थे, आपका टूर कैसा रहा, राइट? तो आप कहेंगे जी हमने यहां से बस ली, बस का टाइम था 12 बजे, पूरे 12 बजे बस निकली यहां से, बड़ा मजा आया, 4:30 बजे उसने हमें पहुंचा दिया इस्लामाबाद, पूरे 4:30 बजे हम इस्लामाबाद पहुंचे हुए थे, और फिर वहां से ना हमने टैक्सी ली थी कि पता नहीं क्या था वो, या पता नहीं क्या था वो, लाइक दैट, आई मीन वो आपको इतना उलझा के रखते हैं ना कि एक सेकंड मुझे याद कर लेने दो, हाँ अच्छा ये था, तो वो क्या हुआ कि अभी हम गए थे थोड़ी देर बाद तो याद आया कि वो ना बैग रह गया, पता नहीं मेरा बैग था कि भाई का बैग, नहीं भाई का बैग था, हाँ भाई का बैग था, वो उधर रह गया, हम लोग टैक्सी में इतनी दूर चले गए, फिर वापस आए, बैग देखा, बैग मिल नहीं रहा, फिर हमसे पूछा कि बैग किधर है, तो फिर उन्होंने बताया कि हमने बैग रख लिया है, फिर उन्होंने बैग ला के दिया, शुक्र है बैग में सारा कुछ था, मैंने ताला भी लगाया था, ताला लगा हुआ था वैसे का वैसे ही, फिर हमने बैग लिया दोबारा, फिर वो पहले वाला तो टैक्सी वाला चला गया, फिर एक और टैक्सी, बहुत फिल्म क्या है ये, तो डिजास्टर प्लान है, आई मीन इट्स नॉट अ फिल्म, डू यू अंडरस्टैंड?
तो बातों में जब आपने बात करनी है टू द पॉइंट जो आप एग्जैक्टली आई मीन इट शुड बी टू द पॉइंट, जो जिस्ट है बात का, लफाजी ज्यादा ना करें, जो बात करनी है सीधी सीधी सी वो बात करें, स्टे आउट ऑफ द वीड्स। वीड्स की समझ आ गई? अब आपने ये देखना है कि लोगों में भी वीड्स होंगी, पहले अपना देखें कि आपके जब आप बातचीत करते हैं उसमें वीड्स क्या क्या है, फिर लोगों के अंदर वीड्स क्या क्या है, एंड देन इट्स नॉट अ बैड आइडिया किसी को अगर आप ये मशवरा देते हैं कि भाई जब आप गुफ्तगू करते हैं ना तो स्टे आउट ऑफ वीड्स, वो पूछेगा ये क्या है उसको बताएं, ताकि उसको भी सब हम लोगों को अक्सर नहीं पता होता, राइट? सो दैट्स इंपॉर्टेंट। ओके, नंबर 9, लिसन, या एंड देन विल कम टू नंबर 10, लिसन। लिसनिंग इज द नंबर 1 मोस्ट इंपॉर्टेंट स्किल दैट यू कुड डेवेलप। स्पीकिंग बाद में आती है, ये जो आज आप लोग माशाल्लाह लैंग्वेज बोलते हैं ना, उर्दू बोलते हैं, पंजाबी बोलते हैं, ये कैसे सीखा है? लिसनिंग से। बिल्कुल। अब देखिए, एक बच्चा जब पैदा होता है तो उस बच्चे के दोनों कानों में अजान दी जाती है, होता है ऐसा कि नहीं? अब हम ये नहीं कहते बच्चा इतना सा है इसको तो अजान की समझ भी नहीं आएगी, नहीं, हम उस बच्चे को मैसेज देते हैं वेलकम टू इस्लाम या बॉर्न इन अ मुस्लिम फैमिली, और जो पहले अल्फाज उसके कान में हम चाहते हैं कि जाए वो अजान के अल्फाज हों। और फिर यही कहते हैं ना कि जिंदगी क्या है, अजान और नमाज के दरमियान का फर्क, वहां पे अजान दी जाती है और जब कोई इंसान फौत होता है तो उस वक्त जिनाजा पढ़ा जाता है, राइट? सो लिसनिंग। अब एक छोटा सा बच्चा क्या करता है, वो अपनी माँ को सुनता है, और माँ इंतजार नहीं करती कि मेरा बच्चा जब बोलने लगेगा तब मैं इससे बात करूंगी। अगर माँ ये इंतजार करे ना तो बच्चा सारी जिंदगी नहीं बोलेगा, ऐसा है कि नहीं है? कोई नहीं बोल रहा, वो इंतजार कर रहे हैं बच्चा बड़ा हो जब ये बोलना शुरू करेगा तो हम इससे बात करेंगे, नहीं, आप बच्चे से बोलना शुरू करेंगे तो वो बच्चा बोलेगा थ्रू लिसनिंग। और फिर वो बच्चा क्या करता है, कुछ आवाजें प्रोड्यूस करता है, लाइक मामा, पापा, एंड यू आर वेरी हैप्पी, मेरे बेटे ने मामा का, मेरी बेटी ने पापा का, मेरे बच्चे ने बोलना शुरू कर दिया, करते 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 करते। और फिर क्या होता है, आप लोग लैंग्वेज को एक्वायर करते हैं, लैंग्वेज बोलते हैं, फिर भूल जाते हैं कि एक वो भी वक्त था कि जब आप रोटी को, ये देखें चोची वाले बैठे हैं इधर, हाँ चोची कहते थे, एंड ऑल दैट। सो लिसनिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। जिस तरह की लैंग्वेज आप बोलना चाहते हैं उसी तरह की लैंग्वेज सुनना शुरू कर दें। इट इज सेड इफ योर माउथ इज ओपन यू आर नॉट लर्निंग। अगर आपका मुंह खुला हुआ है तो आप सीख कुछ नहीं रहे हैं, सिखाना अलग बात है, बताना अलग बात है, लेकिन जब आप, अब देखिए ना, जितनी भी लर्निंग आपने अपनी पूरी जिंदगी में की है, क्या उस लर्निंग में आपका मुंह खुला हुआ था? अगर किसी को आदत है तो वो एक अलग बात है, कुछ लोगों का होता है ना वो एक अलग बात है, लेकिन जितनी भी ऑनेस्टली लर्निंग आपने की है, अपनी लाइफ में चीजें सीखी हैं, उस लर्निंग के दौरान आपका मुंह बंद था, आप गौर से सुन रहे थे, देख रहे थे, यू आर डूइंग द लिसनिंग। सो इफ योर माउथ इज ओपन यू आर नॉट लर्निंग। ओके, हम लोग आमतौर पे लोगों को क्यों नहीं सुनते, इसलिए कि हम बोलना चाहते हैं, हमें लगता है कि बोलने में ज्यादा मजा है, वी डोंट लिसन टू पीपल बिकॉज वी वॉन्ट टू टॉक। अच्छा, एक और मजे की चीज, ये कुछ फैक्ट्स हैं, एवरेज पर्सन टॉक्स अबाउट 225 वर्ड्स पर मिनट, कि एक एवरेज बंदा जो है ना वो एक मिनट में 225 अल्फाज बोल सकता है। अगर मैं आपसे भी बात कर रहा हूं, करते करते एक मिनट में मैं 225 के करीब अल्फाज बोल सकता हूं, मोर और लेस, राइट? तो ये क्या है, ये है स्पीकिंग। लेकिन अगर आप लिसनिंग पे जाते हैं तो एट ए टाइम वन पर्सन कैन लिसन अप टू 500 वर्ड्स, के आप बोल सकते हैं 225 वर्ड्स अप्रॉक्सीमेटली, लेकिन जब आप लिस्टिंग पे आते हैं तो आप 500 वर्ड्स एट ए टाइम सुन सकते हैं, मतलब इन अ मिनट एक्चुअली, ये। सो दैट्स द इंपॉर्टेंस ऑफ लिस्टिंग, एंड इट टेक्स एफर्ट एंड एनर्जी टू पे अटेंशन टू समवन, नो डाउट। तवज्जो देने में एफर्ट भी लगती है, एनर्जी भी लगती है, आप अभी उसका अमली तौर पर मुजाहिरा कर रहे हैं, बट इफ यू कांट डू दैट यू आर नॉट इन कॉन्वर्सेशन। अगर आप सुन नहीं रहे ना, वो एक हस्बैंड और वाइफ का ना आपस में मुकालमा चल रहा था, हस्बैंड के हाथ में अखबार था, उसने अखबार पकड़ा हुआ था, और बीवी जो है उसको बच्चों की बातें, घर की बातें, घर के कुछ मसाइल, घर की अच्छी चीजें बता रही थी, और वो हस्बैंड जो था वो अखबार पढ़ते हुए पता है क्या कर रहा था, हाँ हाँ अच्छा ठीक है सही है हाँ बिल्कुल ठीक है सही है राइट। तो 5 मिनट के बाद बीवी ने कहा चुप कर जा,
मैं तो 3 मिनट पहले की बोलना बंद कर दिया मैंने और तू अभी भी आहा आहा करता जा रहा है. सो इट मींस ही वाज नॉट लिसनिंग. राइट, लिसनिंग जो है देयर वी नीड एनर्जी एंड ऑल दैट स्टफ. ओके, सो लेट्स डू वन एक्सरसाइज. द पर्पस ऑफ दिस एक्सरसाइज इज लिसनिंग एंड हाउ यू फील व्हेन पीपल लिसन टू यू. आई नीड अ वॉलंटियर. एक वॉलंटियर चाहिए जो 1 मिनट के लिए यहां पे बोलेंगे उर्दू में, कोई भी बात करेंगे नवीद के अलावा. आप बोलेंगे वेरी गुड. अच्छा, अब यासीन इनको आप जरा लेके बाहर चले जाएं. आपको भी वापस बुलाएंगे, इनको लेके आप बाहर चले जाएं. बाहर चले जाएं, इनको मेरी आवाज ना, ये तारिक अजीज शो करते हैं थोड़ा सा. ओके, आप लोगों ने क्या करना है, जब ये आके बोले आपने सुनना नहीं है, बिल्कुल नहीं सुनना. ठीक है, या तो नीचे देखने लग जाएं या एक दूसरे से बातचीत करने लग जाएं. ना देखना है इनकी तरफ, जो भी ये बोले ना आपने देखना नहीं है. आपस में या तो बातें करनी शुरू कर दें, कोई अपना मोबाइल यूज करना शुरू कर दे. सुनना नहीं है बिल्कुल भी. ठीक है, बिल्कुल भी नहीं सुनना. राइट, और देखना भी नहीं है. और नोटिस मतलब एक होता है ना, आपने रियलाइज ही नहीं करवाना कि यहां पे कोई बोल रहा है. ठीक हो गया, पक्का? और ये सीरियसली करना है, हंसना नहीं है, सीरियसली करना है उनको, ताकि फिर हम उनसे फीडबैक लेंगे कि आपको कैसा एहसास हुआ जब इस तरह से आपने बातचीत की. ठीक हो गया, डन हो गया? बुला लें. प्लीज मिस, आपने टाइम देखने, इनके पास 1 मिनट है बोलने के लिए. राइट, प्लीज यहां पे आए, बोलिए, 1 मिनट है आपके पास. Oh, that's a nice book, Alchemist. Good. Okay, a big hand for him first. अब आपने बोलना है, अब आपने सुनना भी है. अब मुझे ये बताएं, जब आप आए क्लास में, कोई भी आपको नहीं सुन रहा था, किसी ने तवज्जो, आपको कैसा फील हो रहा था बताइएगा. Even I knew that. Okay. You have trained. All right. But it was hyping me. Okay. I mean, how did you feel when you were trying to talk and nobody was answering, nobody was even listening, nobody was looking at you? Kaisa feel hua aapko? I just wanted to yell. Right. Or kuch negative side pe kya feelings thi? Ki ye log main yahan pe khada hoon. Frustrated. Things like that. So you know, this happens when actually you don't listen to somebody, right? Because you know, conversation is incomplete without listening, and listening is half part of conversation. Half is speaking, half is listening. Okay, let's just try one thing. Thank you very much indeed, but sorry. Okay. Yeah, that was the activity. Thank you very much. Okay, let's see. Conversation is basically cricket. Kisko catch kisko khelna aata hai sahi tarah se. आप आ जाए. तो इसमें एक चीज है कि ये मना किया गया है कि आप इस कोई बात शुरू करें और आप उसकी तरफ मुतवज्जे ना. हाँ बिल्कुल, दिस इज बिल्कुल सही है. और ये भी कहा गया कि आप उसकी तरफ साइड ना करें बल्कि पूरा पूरा. एग्जैक्टली ठीक है. That's true. Okay, कोई मेरी सुनता ही नहीं है. All right. Okay, listen up. It's just basically I brought a ball. Have you seen table tennis? Yes.
टेबल टेनिस में अगर एक बंदा गेंद फेंकता जाए या दूसरा उसको रिस्पॉन्ड ना कर रहा हो तो द फर्स्ट पर्सन कैन नॉट प्ले लॉन टेनिस टेबल टेनिस ऑल दैट. सो नाउ वी आर प्लेइंग बॉल. अब हम क्या करेंगे, आपकी पोजीशन जब मैं बात कर रहा हूं तो ये होगी और मेरी पोजीशन जब मैं सुन रहा हूं तो ये होगी कि मैं इंतजार कर रहा हूं कि भाई मुझे भी मौका दो बोलने का. ठीक है, दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू डू. मैं आपसे बात करूंगा, आपने मेरी बात का जवाब देना है. ठीक है, और जब मैं आपको बोलने का, जो बंदा बोलेगा उसके हाथ में बॉल होगी. ठीक है, अस्सलाम वालेकुम. पाए ना मेरे बल सुटो. राइट. और जनाब क्या हालचाल है आपका, कैसे हैं आप? मुझे ये बताएं कि आज किस तरह आप सेमिनार में आ गए. आप तो कह रहे थे कि शायद मेरे लिए आना मुश्किल है. मेरे एक दोस्त ने मुझे पहले से... भाई इसको हाथ में रखना है जब बोलना है. ये जब बात खत्म होगी तब इसको मेरी तरफ फेंकना है. दोस्त ने फोन किया था कि हमें आज जाना है सेमिनार. अच्छा, वैसे मुझे एक बात बताएं कि सेमिनार में आप अक्सर आते होंगे और आपने देखा होगा कि सेमिनार में जब आप आते हैं तो बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है और आप देखते हैं अक्सर के सेमिनार में बहुत कुछ सिखाया भी जाता है. तो क्या आपको लगता है कि वाकई आप सेमिनार में सही तरह से आए हैं और प्रेपरेशन से आए हैं कि आज मैंने कुछ सीखना है? हाँ. Yeah, what's the problem here now? Yeah, confusion. I'm trying to, but I'm not giving him a chance. But it should be actually, pakde, throw it to me. Okay, it should be like that. A conversation should go in a flow like this. Ke ek bol rahe, uske baad dusre ke paas. And the other one, when he's not talking, he is. Aur ye tabhi hoga jab usko pata hai ki ab iske baad mujhe bolne ka mauka diya jayega. Ek hota hai na wo bachche, aaje idhar aaje. बच्चे आपस में ना क्रिकेट खेलते हैं, राइट? तो एक होता है वो बेचारा अलग बैठा होता है, उसको कहते हैं आप ही, तू भी आजा खेल ले. उससे फील्डिंग भी करवाते हैं, बॉलिंग भी करवाते हैं, और जब उस बेचारे की बारी आती है ना, कहते हैं हमने नहीं खेलना. होता है कि नहीं होता? अब आप मुझे ये बताएं, आपको कैसा फील होगा कि आपने फील्डिंग भी की, आपने बॉलिंग भी की, जब आपकी बैटिंग आई तो अगला बंदा कहे नहीं यार हमने नहीं खेलना. यू फील बैड, right? So same is the case in conversation. Thank you very much. Bahut bahut shukriya. Okay, we have a couple of activities before we actually finish. Listening ki ek activity hai, we'll just do that. Aur aapne mujhe apna reaction batana hai, how do you feel? Okay, class? Yes. Class, class? Yes. Class? Yes. Class? Yes. Well done. This is actually we call hands and eyes. Hands and eyes. और ये अगर आप teaching करते हैं teachers के लिए तो बेहतरीन activity है. Hands and eyes. Hands and eyes. अब अपने हाथ यहां पर लेके आए, ऐसे नहीं, ऐसे ऐसे ऐसे, और यहां पर रख लें. ठीक है, इस तरह से. अगर table पर रखना है table पर रख लें तो भी ठीक है. इस तरह से अपने हाथ रख लें और अब आपने eyes जो है वो मेरी तरफ होनी चाहिए. आईज मेरी तरफ होनी चाहिए, हाथ यहां पे और आईज मेरी तरफ. नाउ यू गॉट टू सी कि जब आपके हाथ बंधे हुए हैं और फिर कोई आपसे मुखातिब है, आपसे बात कर रहा है, हाउ डू यू फील? ओके, ऑलराइट. अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग टू दिस सेमिनार एंड आई होप यू वुड हैव इंजॉयड. और जो मैंने शुरू में कहा था कि अगर आप एक चीज भी यहां से सीख के चले जाते हैं, दैट विल रियली हेल्प यू इन योर प्रैक्टिकल लाइफ, that will actually help you in your conversation. और याद रखिएगा, आपकी गुफ्तगु बहुत important है. कि जिस तरीके से आप लोगों से बातचीत करते हैं, आपकी reputation, आपकी personality, ये सारी चीजें आपकी गुफ्तगु के मरहूने मिन्नत हैं. जब तक आप मुंह नहीं खोलते बोलने के लिए, तब तक चीजें मैनेज हो रही होती हैं. लेकिन जो ही आप मुंह खोलते हैं बातचीत करने के लिए, then you are managing your reputation. Okay? You can open your hands. How do you feel? हाथ बंधे हो तो तवज्जो फोकस हो जाता है. नोट कीजिएगा, हाथ बंधे हो तो फोकस हो जाता है. हाथ में पेन हो, हाथ में कॉपी हो, पेन घूम रहे हैं, राइट, सोच रहे हैं क्या करना है. जब ये हो गया तो आपको जकड़ लिया, पकड़ लिया है और जकड़ लिया है कि अब आपका और कोई चारा नहीं है. हाथ बंधे हुए हैं ना, अब और कोई चारा नहीं है सिवाय सुनने के. ना मोबाइल पे आज जा सकते हैं ना कहीं. और ये एक्टिविटी आप बच्चों के साथ करवा सकते हैं, स्कूल के स्टूडेंट्स के साथ करवा सकते हैं, राइट? इसको कहते हैं हैंड्स एंड आईज. हैंड्स एंड आईज. सो हैंड्स एंड आईज यू कैन एक्चुअली डू एंड इट्स रियली इंटरेस्टिंग. इट इज नो डाउट. स्पीकर शुड नॉट डू दैट. इट्स ओनली फॉर द लिसनर. एट टाइम अगर आपको लगता है ना कि कोई बात कर रहा है, मेरी तवज्जो नहीं हो रही और बात में सुनना भी चाह रहा हूं,
then you can do that. I mean, आप कोई लेक्चर अटेंड कर रहे हैं या कोई सरमन अटेंड कर रहे हैं, आपकी तवज्जो नहीं हो पा रही, then you can do that. But otherwise, you can make people do it. Especially the teachers can make this do to the students. This is really good. Please. Okay. That's interesting. Conversation में this is the formula. Words, voice, body language. तीन चीजें हैं बस. गुफ्तगू में आपकी तीन चीजें हैं जो कारामद हैं. Words, voice, body language. Words account for 7%. Only 7. जो आप लैंग्वेज बोलते हैं, जो आप वर्ड्स बोलते हैं, that accounts for 7%. Voice accounts for 38%. आवाज का जो कमाल जो मैं इंटोनेशन अभी बता रहा था ना, that is 38%. And body language is 55%. Body language is 55%. Words 7%. Voice 38%. And body language is 55%. कि 55% आप communicate effectively करते हैं, गुफ्तगु effectively करते हैं, जब आपकी body भी उसमें involve होती, physically you are using your hands, your eyes, your shoulders and all that stuff, right? Okay, that's lovely. We'll have one more activity before we finish and then I will conclude the topic. Will you please stand up once again? Final activity है, और ये आपने इसमें जो आपने बोलना है ना, ये आपका स्टाइल होना चाहिए गुफ्तगु वाला. मैं आपको सर्टन इमोशंस बताऊंगा, आपने उन इमोशंस के साथ बोलना है. और सेंटेंस हमारा क्या है, लाइफ इज गुड. लाइफ इज गुड ये जुमला आपने बोलना है. लेकिन जो जो मैं इमोशन, जैसे क्लास वाला था ना, क्लास यस, उसी तरह से राइट. ऑल राइट, लेट्स जस्ट ट्राई. प्लीज से लाइफ इज गुड टुगेदर. गो. एक तरीका तय कर लें कि हमने इस तरह से कहना है, लाइफ इज गुड, लाइफ इज गुड. वेल डन, वेरी गुड. नाउ आई गो अहेड, यही जुमला है ठीक है, और आपने इसी जुमले को बोलना है. जरा जोर से बोलें, प्यार से बोलें, गुस्से से बोलें, आहिस्ता से बोलें, ऊंचा बोलें, सोच के बोलें, मुस्कुरा के बोलें, शरारत से बोलें, मजाक से बोलें, संजीदा बोलें, हंस के बोलें, उदासी से बोलें, शर्मा के बोलें, डर के बोलें, घबरा के बोलें. Fantastic. Thank you very much. Thanks a lot. Sit down, please. That was another energizer. Now we come towards the conclusion. हाँ, सीटी इस्तेमाल नहीं की. वैसे कर लेता हूं ताकि रह ना जाए. Okay. अब सीटी इस्तेमाल हो गई. Okay. Thank you. I thought during the activities that will help me. The last thing. You got to be brief. The last point. अपनी गुफ्तगू को मुख्तसर रखें. Right? Be brief. Be brief. अपनी गुफ्तगु को मुख्तसर रखें. It's the same thing. अल्फाज कम और बात ज्यादा. हम आमतौर पर क्या कहते हैं, अल्फाज ज्यादा होते हैं, बात कम होती है बताने वाली. बट एक्चुअली बात ज्यादा हो और अल्फाज का कम से कम इस्तेमाल हो. और वो कैसे होगा, वीड्स जो मैंने आपको बताई हैं, वीड्स निकाल दें, जो गैर अहम बात है वो निकाल दें. बी ब्रीफ सो दैट अदर पर्सन टेक्स इंटरेस्ट इन वट एवर यू आर सेइंग. मुख्तसर बात हो, और मुख्तसर बात से ये होता है अगले बंदे को नींद भी नहीं आने लगती. और गुफ्तगु में कभी भी लंबा चौड़ा किस्सा ना शुरू कर दें. वो एक दफा क्या हुआ कि जब हम फलाब, आपको पता है कि वो किस्सा कम से कम 10-15 मिनट लेता है राइट, और आपने बताना भी पूरा होता है. एंड होम यू आर टेलिंग इफ दैट पर्सन इज नॉट इंटरेस्टेड, सो अगेन यू कैन सी, आई मीन कि जबरदस्ती किसी को आपने बिठाया एंड यू आर ट्राइंग टू टेल हिम. ओके, पांच मैजिक वर्ड्स सिखा के मैं सेमिनार खत्म करूंगा, और इन पांच मैजिक वर्ड्स को आपने अपनी गुफ्तगू में इस्तेमाल करना है. बल्कि एक आप में से कोई मुझे बताएगा कि इसका अरेबिक में क्या होगा. द फर्स्ट मैजिक वर्ड इज प्लीज. अब मुझे बताएं, प्लीज को अरेबिक में क्या कहेंगे, कोई आइडिया, कोई इस्लामिक वर्ड इसके लिए? बराए मेहरबानी चलेगा. लुत्फन. ओके, लुत्फन. लाउसमात. ओके, मुश्किल हो जाएगा. ओके, मैं आई मीन जैसे हमारे पास वर्ड्स है ना, माशाल्लाह, जजाकल्ला, अल्हम्दुलिल्लाह. सो आई वाज थिंकिंग कि कोई देखिएगा नेक्स्ट टाइम ना,
लुत्फन, ओके लुत्फन राइट. कोई और बंदा कहे अच्छा हाँ लुत्फ तो आया है. ओके प्लीज, द फर्स्ट मैजिक वर्ड इज प्लीज. और ये प्लीज पता है कहां पे बोलना है? हर जगह. सबसे पहले अपने घर में, सबसे पहले अपने घर में. ओके दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इफ योर मदर फादर ब्रदर सिस्टर हस्बैंड वाइफ एनीबॉडी इज गिविंग यू समथिंग इवन अ ग्लास ऑफ वॉटर, मांगने से पहले बोले प्लीज गिव मी अ ग्लास ऑफ वॉटर राइट. और पता है क्या होता है, हैरत होती है बाज़ुकात ना, बाप जाएंगे घर, घर जाके छोटी बहन से कहेंगे कि प्लीज मुझे खाना ला दें, कहेगी हो भैया प्लीज क्यों कह रहे, मैंने आपको वैसे भी ला ही देना था. आई मीन यू डोंट नीड टू से प्लीज, मैंने वैसे भी आपको खाना ला ही देना था, तो आपको प्लीज कहने की जरूरत नहीं है. बट रिमेंबर व्हेन यू से प्लीज या बराए मेहरबानी, उससे आपकी पोलाइटनेस जो है वो सामने आती है. और इन अल्फाज का दो लोगों पर असर होगा, बोलने वाले पे और सुनने वाले पे. आप बोलने वाले भी ना जब आप प्लीज लगाएंगे ना, आपके अंदर हम्बलनेस आएगी. अगर गर्दन में सरिया आया हुआ है तो वो निकलने में इससे आपको बड़ी मदद मिलेगी. प्लीज का वर्ड यूज करें और घर से शुरू करें, उसके बाद हर जगह बराए मेहरबानी. कहीं भी जा रहे हैं आप, बराए मेहरबानी मुझे एक ग्लास पानी पिलाइएगा, बराए मेहरबानी ये प्लीज एंड ऑल दैट स्टफ राइट. सेकेंड एक्सक्यूज मी, और एक्सक्यूज मी वो गुस्से वाला नहीं बोलना, एक्सक्यूज मी राइट. Excuse me, if you make a mistake for that or anything, right? And do not hesitate to use the word sorry. Sorry जो है ना बड़े बड़े मसाइल का हल है. यकीन करें एक दफा मैं गाड़ी पे जा रहा था, मेरी गाड़ी के साथ ही एक बाइक वाले साहब आ रहे थे, बारिश हुई थी तो नीचे ना एक गड़ा था. अब मुझे नहीं पता कि वो गड़े में एकदम टायर आया गाड़ी का, पानी उछला और उस बेचारे की पूरी साइड जो है वो बारिश के पानी से भर गई. मैंने फौरन गाड़ी रोकी, मैंने कहा भाई सॉरी मेरे पास पानी है, अगर आप कहें तो मैं ये धोने में आपकी मदद कर सकता हूं, मुझे नहीं पता था कि यहां पे गड़ा है और ये अचानक हुआ है. कहता है तुसी सॉरी कहता है ना मेरे वास्ते यही काफी है, तुसी सॉरी कहता है ना बस मेरे वास्ते यही काफी है, पैन होर कुछ कहने की जरूरत नहीं, तुसी सॉरी कर लिया है ना समझो कुछ नहीं होया. और अगर मैं वहां पर अकड़ता, अब देखिए सॉरी जो है कितने हमारे मसाइल हल कर देती है, एक छोटा सा वर्ड है, वो कहते हैं अंग्रेज चला गया सॉरी छोड़ गया, लेकिन सॉरी की जगह पे आप माजरत चाहता हूं या मैं आपसे अफसोस है, मुझे अफसोस है राइट. सो ये एक छोटा सा वर्ड है जो बड़ी बड़ी परेशानियों से आपको बचा सकता है ऐसा कि नहीं है. जब एक बंदा सॉरी कर ले, अब एक बंदा आपके साथ जो है ना नाराज हो रहा है, गुस्से में बोली जा रहा है, आप कहते हैं सॉरी, उसका गुस्सा खत्म हो जाएगा क्योंकि उसके पास कोई जवाब ही नहीं है, वो पागल ही होगा जो सॉरी के बावजूद भी जो है ना बोलता रहेगा. अब मेरे बच्चे अगर कोई गलती करते हैं ना और वो मुझे कहते हैं सॉरी डैडी, अब सॉरी के बाद भी अगर मैं बोलते जा रहा हूं तो फिर आई फील सॉरी ऑन माई सेल्फ कि मुझे अपने ऊपर अफसोस है कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं. दैट्स व्हाट ये गुड एक्सीलेंट एक्सीलेंट. एंड द फोर्थ वन इज थैंक यू, जजाकल्ला, इसका तो है ना जजाकल्ला, शुक्रिया थैंक यू. और ये थैंक यू सबको बोलना है. आगाज कहां से करना है? घर से. आगाज घर से करना है ठीक है. थैंक यू. अब थैंक यू का ये मतलब नहीं है कि जी अच्छा, आई मीन इट्स रियली अ पॉजिटिव वर्ड. एंड व्हेन यू यूज थैंक यू, ये एक सेकेंड में थोड़ा सा आउट ऑफ द वे जा रहा हूं. ये पूरी किताब, इस किताब का नाम है मैजिक, बड़ी मशहूर किताब है रोंडा बायरन की. ये किताब मैं पढ़ चुका हूं और दिस इज वेरी वेरी पॉपुलर बुक ऑफ रोंडा बायरन. और पूरी किताब उसने 200-250 पेजेस की लिखी है, किसके ऊपर? ग्रेटिट्यूड के ऊपर. और ग्रेटिट्यूड क्या है? थैंक यू. पूरी किताब लिखी है और वो कहती है ये जो है ये मैजिक है. आई मीन दिस इज एक्चुअली अ मैजिक वर्ड. ये मैजिक जो नजर आ रहा है ना, ये किताब जब मेरे हाथ में थी किसी ने मुझे कहा ये पेन काला जादू से लिख रहे हो मैजिक है, तो लोग कमेंट करते हैं जी आप काला जादू सीख रहे हैं, क्या सीख रहे हैं. तो मैजिक क्या है? थैंक यू. मैजिक क्या है? थैंक यू. और ये थैंक यू सिर्फ वहीं तक महदूद नहीं है, लोगों तक महदूद नहीं है. ये थैंक यू अल्लाह ताला के लिए, अल्लाह ताला के लिए. जब आप अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने लग जाए ना, यकीन करें जो चीजें आपके पास हैं उसका शुक्रिया अदा करने लग जाए. और इस बुक का थीम मैं आपको एक सेंटेंस में बता देता हूं, जो ये कह रही है वो ये है कि जो चीजें आपके पास मौजूद हैं उस पर थैंक यू करें, वो चीजें बढ़ जाएंगी, उसमें एबंडेंस आ जाएगी. अगर मैं नौकरी करता हूं, या अल्लाह तेरा शुक्र है नौकरी और बेहतर हो जाएगी. अगर मैं महीने की एक सर्टन अमाउंट कमाता हूं, या अल्लाह तेरा शुक्र है
मैजिक होगा, वो अमाउंट बढ़ जाएगी। अगर मेरे बैंक में 2 लाख रुपया है और मैं कहता हूं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ऐसे भी लोग हैं जिनका बैंक अकाउंट ही नहीं है, जो आता है वही खाते हैं, अगले दिन का पता ही नहीं कहां से आना, अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये कहती है कि मैजिक होगा। जब आप चीजों पे अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करेंगे, थैंक यू बोलेंगे, ग्रेटिट्यूड होगा, तो उन चीजों में अबंडेंस आ जाएगी, वो चीजें बढ़ना शुरू हो जाएंगी। सो इसी पूरी किताब है थैंक यू पे, यह सो एंड यू नो, फिर अगर सोचा जाए तो ये कॉन्सेप्ट किसका है, हमारा कॉन्सेप्ट है, हमारा कॉन्सेप्ट है, उस पर पूरी किताब लिख दी, राइट, ये सुभान अल्लाह, वेरी गुड, एग्जैक्टली। एंड द लास्ट वन इज इट्स द सेम लाइक सॉरी एक्सक्यूज मी पार्डन मी, पार्डन मी, पार्डन भी माफी को कहते हैं, माजरत को, पार्डन मी, ये मैं आपसे माजरत चाहता हूं, सॉरी का वैसे मतलब है मुझे अफसोस है, सो पार्डन इज फॉर माजरत एंड माफी चाहता हूं, राइट। एक्सक्यूज मी, ये यू कैन यूज इट फॉर अ वेरी पोलाइट थिंग, एक्सक्यूज मी कैन यू गेट मी दैट बुक फ्रॉम देयर, और एक्सक्यूज अगर कोई आपकी तरफ नहीं देख रहा, किसी की तवज्जो आपकी तरफ नहीं है, देन यू कैन से दैट, राइट। और आप बस में जा रहे हैं, किसी के पांव के ऊपर पांव आ गया, यू से एक्सक्यूज मी प्लीज, एक्सक्यूज मी प्लीज, सॉरी, सॉरी मींस मुझे अफसोस है, कुछ हुआ आपको उस पर अफसोस है, देन यू से सॉरी, बट एक्सक्यूज मी इज आप माजरत चाह रहे हैं, पार्डन मी कैन बी यूज फॉर दैट एज वेल, राइट। ओके, थैंक यू वेरी मच, दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड, आई होप यू वुड हैव लर्न द आर्ट ऑफ कॉन्वर्सेशन, ठीक है, and we finished this seminar thing here, and once again I thank you all for coming, yeah, and one thing I would like to ask you, are you comfortable with Fridays or it should be on Saturdays? Saturdays, okay, we'll put it back to Saturdays, yeah, because now it's on Friday, yeah. One thing more, I'm offering, I told you before as well, I'm offering spoken English classes here, thank you, we have spoken English classes here, it's basically spoken English and communication skills course, so if anybody wants to come and join the classes, the classes are conducted every Thursday, Friday, Saturday, and the timing is 6 p.m. so aap mein se ya aapke janne walon mein se koi bhi aana chahe spoken English ki class mein, they can come and join the class, and in the class you will learn to speak English, you will learn how to be more confident and all that stuff, right.